टुडे टॉपिक इज फोटोसिंथेसिस। व्हाट इज द फोटोसिंथेसिस? फोटोसिंथेसिस मीनिंग लिटरली सिंथेसिस यूजिंग लाइट। इंट्रोडक्शंस। फ्रॉम ग्रीक फोटो मीन्स प्रोड्यूस बाय लाइट, सिंथेसिस ए होल मेड ऑफ पार्ट्स पुट टुगेदर मीन्स सिंथेसिस यूजिंग लाइट। व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस? Photosynthesis is a process whereby plant, algae and bacteria use the energy of sun to produce organic compounds such as sugar from inorganic compound, that is the CO2 and water. So that is the process. CO2 plus water in the presence of sunlight and chlorophyll to produce carbohydrate and oxygen is occur by the photosynthesis. The most active photosynthetic tissue in higher plant is the mesophylls of leaves containing specialized light absorbing green pigment called is the chlorophyll. Why is photosynthesis is so important? Photosynthesis is one of the most important biological process on the earth. It provides oxygen we breathe, consume much of the CO2 from the atmosphere. Third, provide food in form of the fruits we eat. Fourth, energy. Fifth, fiber and materials. Photosynthetic pigments which capture the lights are the chlorophylls and accessory pigment. Chlorophyll, you already read the chlorophyll A, B. Accessory pigment involve the phycoplasts and carotenoids. Spelling is mistake, that is the carotenoids. Phycoplasts is three type: phycoerythrobilins, phycocyanin, allophycocyanobilins. Phycoerythrobilins we read in the red algae. Phycocyanobilins you read in the cyanobacteria. Due to this color, the blue green algae are the blue in color due to this pigment. Allophycocyanobilins, that is the cyanobilins. Then carotenoids is two type, xanthophylls and carotenes. First one we detail about the chlorophylls. It is formed from the succinyl coenzyme A. It is the light absorbing green pigment, absorb the blue red light wavelength. It is made up of lipid which is soluble. It is polycyclic planar tetrapyrrol ring. Central metal ion is magnesium and it is act as a chelating agent. It has cyclopentene rings, ring 5, fused to pyrrole ring 3. It has two part, porphyrin ring, 4 carbon and 1 nitrogen atom present on it. Second is the hydrophobic phytol tail, which is made up of 20 carbon and non-polar in the nature. It is bound with the 4 pyrrole ring. It is attached with thylakoid membrane in grana and flat channel. Chlorophyll structures. This is the chlorophyll structures. I already tell that it has two parts. First is the porphyrin ring, which is made by the 5 rings. You already seen in the diagram 1, 2, 3, 4 and 5. And 4 nitrogen are present, which is linked with the magnesium ion, which is the act as a chelating agent. And below this hydrocarbon tails made up of the 20 carbons. It is responsible for the solubility in the lipids and insoluble in the water, that is the non-polar in nature.
already know that chlorophyll are different type. That is the chlorophyll A, B, C, D, and E. Then chlorophyll, what is the difference in different chlorophylls? The chlorophyll A have methane group, CH3 group on the ring number 2. And in chlorophyll B, it is the CHO group on the ring 2. Chlorophyll C is like the chlorophyll A, except phytol tail is the absent. Chlorophyll D, it is like chlorophyll A, but OCHO group is replaced by CH2 CH2 group on the rings. Okay, that is this one in the ring number 1. That is seen in the diagram. So that is replaced by OCHO. What is the difference between chlorophyll A and B? The chlorophyll A and B, first one is the formula. Chlorophyll have formula C55H72O5N4Mg. And chlorophyll B is the C55H70O6N4Mg. Color in pure state. Chlorophyll is the blue green color and chlorophyll B is the olive green. Pigment type, chlorophyll is the essential and chlorophyll B is the accessory photosynthetic pigment. Group of pyrrole ring number 2. On the pyrrole ring 2, methane group is present, but in chlorophyll B it is CHO group, aldehyde group is present. Light absorbing, chlorophyll mostly absorb red light and chlorophyll absorb the violet blue wavelength light. Reaction center pigment. Chlorophyll A present in all land plants. Chlorophyll B is present in the chlorophyses, carapyses, eugleninophyses. You can see that it is present in the algae. Type of chlorophylls. Already I will told you. Chlorophyll A is the most common, chlorophyll B is also most common, chlorophyll C present in the brown algae and diatoms, chlorophyll D present in red algae and blue green algae, chlorophyll E is the rare, it is sometimes present in xanthophylls, that is the yellow green algae, different constituent group of the tetrapyrrole rings. There is also back to chlorophylls. That is the B chlorophyll. B is related with the bacteria and chlorophyll A. That is B chlorophyll, B chlorophyll B, B chlorophyll C, B chlorophyll D and B chlorophyll E. Bacteriovirini. It is a green sulfur bacteria. Bacteriochlorophyll absorb longer wavelength as compared to the chlorophyll molecules. Second one is the accessory pigment. Already told you there is two types, that is the carotenoid and the phycobilins. The first one is the carotenoids, that is the orange yellow color. Xanthophylls and carotenes are involved in the carotenoids family. Second is the phycobilins. The loss of manganese in chlorophyll cause formation of phyophytin, that is the known green compound. First one, we discuss about the carotenoids. Carotenoids, it is supplementary light harvesting. Absorb light of wavelength 425 to 490 nm. Mid-region of the visible light. It gives orange or red color. It is generally C40 terpenoid compounds. It is formed by condensation of 8 isoprene unit and it is lipid soluble pigment. It shield pigment protect chlorophylls from the photooxidation. It is responsible for the yellow color of the leaves and it is 3 form alpha, beta and gamma. That is the different stereoisomers.
Wavelength absorbed is depend on the number of conjugated double bond, second isomeric configurations, third is the nature of the end group. So there are two types. First one is the xanthophyll, which contain the oxygen. It is present in the leaves, lutein, and B brown algae, that is the phycoxanthine. Second is the carotenes, that is not containing the oxygen. It is purely hydrocarbons. This orange color of carrots is due to the carotenoids. You can say that जो गाजर होती carrots होती उसका जो हम कहते हैं ऑरेंज कलर होता है वहाँ ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ कैरोटीनॉइड्स होते हैं. जनरल फॉर्मूला इज C40 एंड H56. देन फंक्शन ऑफ कैरोटीनॉइड्स, इट प्रोवाइड प्रोटेक्शन अगेंस्ट फोटो ऑक्सीडेशन डैमेज, दैट इज कॉल्ड द फोटो प्रोटेक्शन. इट एक्ट एज द स्क्वेंचर एज वेल एज द स्क्वेंजर during the photosynthesis. Third, it also acts as non-photochemical quenching. Fourth, absorb and transfer light to chlorophyll. First one is the photochemical quenching. It is when the energy stored in chlorophyll in the exciting state is rapidly dissipated by photochemical reaction or excitation transfer is called the photochemical quenching. You can say that कि जब light chlorophyll पे पड़ती है और वो exciting state में चला जाता है, ठीक है, तो जो energy use होती है during the transfer ground state से exciting state में जाने के लिए, तो जो reaction होती है, ठीक है, वो हम बोलते हैं photochemical quenching. कैरोटीनॉइड्स यहाँ पे एक्ट करते हैं फोटो प्रोटेक्टिव बाय रैपिडली क्वेंचिंग द एक्साइटिंग स्टेट ऑफ क्लोरोफिल. यानी कि ये क्या कहना चाह रहा हूँ कि जो आपकी ग्राउंड स्टेट से आपकी एक्साइटिंग स्टेट में जाती है तो वो रैपिडली जो क्वेंचिंग करता है, क्वेंचिंग यानी कि दूसरी स्टेट में ट्रांसफर करता है, ठीक है, तो ये को क्या करता है कि आपका जो क्लोरोफिल है तो आपका एंटीना है उसको डिस्टोर होने से बचाता है, इसलिए ये इसको जो आपका डिटेक्शन सेंटर है उसको प्रोटेक्ट करके रखता है, ठीक है, तो वहां पे ये फोटो प्रोटेक्टिव का काम करता है ताकि आपके क्लोरोफिल जो है वो आपके डिस्ट्रॉय ना हो. नॉन फोटोकेमिकल क्वेंचिंग, क्लोरोफिल इन एक्साइटिंग स्टेट कैन रिटर्न टू ग्राउंड स्टेट बाय इमिटिंग इट्स एनर्जी एज ए हीट फॉर्म is called the non-photochemical quenching. Beta carotenes, it is called as the provitamins. That is the diagram. We can show them. This is reaction center P680 and the antenna which is made by the chlorophyll A, B and carotenoids. Then light is received by carotenoids and used by the antenna complex and That is the energy gradient जो है high light में हमारे पास high होता है लेकिन reaction center में low होता है तो ये energy को जो है change करता है जो carotenoid होता है ये आपके chlorophyll pigment को बचाता है protect करता है ठीक है by converting high energy to low energy ताकि आपके ये जो energy gradient है आपका कम हो जाए और आपके जो pigments है bonding है वो आपके destroy ना हो ठीक है इसलिए ये क्या करता है आपकी लाइट हाई एनर्जी को लो एनर्जी में कन्वर्ट करता है और आपके पिगमेंट को प्रोटेक्ट करने के काम आता है ठीक है तो यहाँ पे जो आपकी एनर्जी लॉस हो रही है क्योंकि हाई से लो है तो आपकी जो कुछ एनर्जी होगी वो आपकी हिट की फॉर्म में लॉस हो जाती है और आपका जो है एक्साइटिंग स्टेट में जो आपका सेंटर फोटो सिस्टम जो आपका एक्साइटिंग स्टेट में चला जाता है. Carotenoid as a photoreceptor. As you know that जब light सबसे पहले आती है तो उसकी intensity high होती है ठीक है तो ये जो chlorophyll के अंदर store कर ली जाती है और आपके जो है molecules exciting state में चले जाते हैं. जब ये exciting state में जाते हैं तो दो तरीके से हो सकती है, rapid quenching और non-rapid quenching.
तो अगर रैपिड क्वेंचिंग होती है तो आपके जितने भी एक्साइटिंग मॉलिक्यूल्स है वो आपके जो है लो एनर्जी स्टेट में आ जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है डिके बैक टू द ग्राउंड स्टेट बाय लॉसिंग एनर्जी एज ए हीट फॉर्म। कि एनर्जी की रैपिड क्वेंचिंग के कारण कुछ एनर्जी आपकी जो है हीट के फॉर्म में लॉस हो जाती है और आपके जो कैरोटीनॉइड्स है एज ए फोटो प्रोटेक्टर की तरह काम करते हैं। अगर ये रैपिड क्वेंचिंग नहीं करता है तो फोटोकेमिकल रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन से जो आपके ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स जो होते हैं आपके वो आपके जो है रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स के साथ और एक्साइटिंग स्टेट में चले जाते हैं, जिससे जो है आपकी सिंगलेट ऑक्सीजन बनता है। सिंगलेट ऑक्सीजन क्या करते हैं फिर वो डैमेज कर देते हैं मैनी कंपाउंड्स को और D1 प्रोटीन को करते हैं जो कि फोटोसिस्टम 2 में प्रेजेंट होता है, जिसके कारण फोटो इनिबिशन हो जाता है। नेक्स्ट आपका आता है जेंथोफिल्स। जेंथोफिल्स में आप कहते हैं वायलोजेंथिस जो फिल सेल्स में प्रेजेंट होते हैं, एंथ्राजेंथिस, जियाजेंथिन। जियाजेंथिन आपके गार्ड सेल्स में होता है, ये प्रोवाइड करता है सिग्नलिंग टू स्टोमेटा ओपनिंग एंड क्लोजिंग। डायटमजेंथिस जो क्लोरोप्लास्ट में होता है, बेसिलियोफाइसेस में प्रेजेंट होता है। फुकोजेंथिन प्योफाइसेस यानी कि ब्राउन एल्गी में ये प्रेजेंट होता है। फाइकोबिलिंस, फाइकोबिलिंस आर द नॉन साइक्लिक लीनियर टेट्रापायरोल स्ट्रक्चर, इट इज लेक ऑफ मैग्नेशियम एंड फाइटोल चेन, इट इज सिमिलर टू पाइल पिगमेंट बिलीरुबिन, इट इज वाटर सोल्युबल कंजुगेटेड प्रोटीन्स, इट इज कोवलेंटली बाउंडेड विद द फाइकोबिली प्रोटीन्स क्योंकि वो आपका वाटर में सोल्युबल होगा। अब जो शॉर्ट वेवलेंथ लाइट्स अबव द 500 nm, अबंडेंट इन रेड एल्गी एंड साइनोबैक्टीरिया, ये 3 टाइप का हम काउंट करते हैं। फाइको एरिथ्रीन जो आपकी रेड एल्गी में होता है जिसके कारण उसका रेड कलर होता है, एंड ब्लू ग्रीन एल्गी, हालांकि ये रेड एल्गी में एक्सेस अमाउंट मिलता है इसलिए रेड कलर देता है, और आपकी ब्लू ग्रीन एल्गी में ये स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है। फाइकोसाइनोबिलिस दैट इज द ब्लू कलर आपको देता है, इसलिए ब्लू ग्रीन एल्गी में फाइकोसाइनिन लार्ज क्वांटिटी में मिलता है और स्मॉल क्वांटिटी इन द रेड एल्गी। थर्ड इज एलो फाइकोसाइनोबिलिस, ब्लू ग्रीन रेड एंड रेड एल्गी। फाइको एलो फाइकोसाइनिन का मतलब होता है कि इसमें फाइको एरिथ्रीन और फाइकोसाइनिन दोनों ही आपके प्रेजेंट हो। देन नेक्स्ट आपका आता है फाइकोबिलिसोम्स, दीज आर द फाइकोबिली प्रोटीन्स एग्रीगेट इनटू क्लस्टर दैट अडहेर टू मेम्ब्रेन्स कॉल्ड द फाइकोबिलिसोम्स। फाइकोबिली प्रोटीन्स आर टू टाइप, फाइको एरिथ्रीन विच इज मेड बाय द प्रोटीन्स प्लस में फाइको एरिथ्रोबिलिस प्रेजेंट इन रेड एल्गी एंड स्मॉल क्वांटिटी इन द ब्लू ग्रीन एल्गी। फाइकोसाइनेंस दैट इज द प्रोटीन्स प्लस में फाइको साइनोबिलिस प्रेजेंट इन द ब्लू ग्रीन एल्गी इन लार्ज क्वांटिटी ड्यू टू एंड इन द स्मॉल क्वांटिटी इन रेड एल्गी। मोस्टली साइनोबैक्टीरिया contain chlorophyll A, but chlorophyll B that is present in the prochlorococci, chlorophyll D in acrylochlorosis. Phytochromes that is the photoreceptor pigment of the higher plants. Location of photosynthetic pigments, oxygenic organism which produce the oxygen that is in prokaryote, it present in the thylakoid membrane in cytosol, in eukaryote it present in the thylakoid membrane of the chloroplast. An oxygenic organism, the organism which not produce the oxygen but photosynthesis occur in them, that is the green photobacteria, chlorosomes and plasma membrane. Purple photobacteria present in the chromatophores of plasma membrane. Exceptional cases are present, that is the cyanobacteria. In cyanobacteria, it is Gliobacter violaceus. Chromatophores, invaginated plasma membrane contain bacteriochlorophyll pigment. Absorption spectrum. Absorption spectrum is a graph showing degree of absorption of light by a pigment as wavelength is called absorption spectrum.
यू कैन से दैट कि ये एक ग्राफ है जिसमें लाइट अब्जोर्ब की जाती है, यानी कि डिग्री ऑफ द लाइट कितनी है अब्जोर्ब की जाती है किसी भी पिगमेंट के द्वारा, उसको बोलते हैं अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। क्लोरोफिल जो होते हैं वो अब्जोर्ब करते हैं लाइट इन ब्लू वायलेट एंड रेड लाइट, कैरोटीनॉइड अब्जोर्ब करते हैं इन ब्लू एंड ग्रीन रीजन। नेक्स्ट आप आते हैं एक्सन स्पेक्ट्रा। एक्सन स्पेक्ट्रा क्या है कि ये एक ग्राफ है जो शो करता है कि डिफरेंट वेवलेंथ, ठीक है, कि कितनी डिग्री यानी कि कितनी अमाउंट में भी कह सकते हो आप कि कितनी अमाउंट में कोई भी वेवलेंथ, ठीक है, अफेक्ट करती है फोटोकेमिकल रिएक्शन को, वो हमें शो कर दिखाती है एक्सन स्पेक्ट्रा। तो रिलेटिव इफेक्टिवनेस डिटरमाइंड बाय द एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा ऑफ ए पिगमेंट विद एक्सन स्पेक्ट्रा ऑफ फोटोसिंथेसिस। अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा ऑफ डिफरेंट पिगमेंट्स आर क्लोरोफिल ए अब्जॉर्ब लाइट इन 430 nm एंड 660 nm, फॉर क्लोरोफिल बी इट इज 463 nm एंड 643 nm, फॉर बैक्टीरिया क्लोरोफिल ए 364 nm एंड 770 nm, फॉर बैक्टीरिया क्लोरोफिल बी इट इज 373 nm एंड 795 nm, फॉर बैक्टीरिया क्लोरोफिल सी इट इज 434 nm एंड 666 nm। एंगलमैन ने एक्सपेरिमेंट बाय थियोडोर डब्ल्यू एंगलमैन 1833, ठीक है, इट डिटरमाइन द फर्स्ट एक्शन स्पेक्ट्रा बाय मेजरिंग ऑक्सीजन इवोल्यूशन एट डिफरेंट वेवलेंथ ऑफ लाइट। ही यूज द टू एल्गी स्पाइरोगायरा एंड क्लेडोफोरा, ठीक है। तो इसमें क्या कहता है ये भी आपकी लाइट एक प्रिज्म से पास की, जो मैंने एक्सपेरिमेंट क्या कहते हैं कि आपकी जो लाइट है वो प्रिज्म से पास की और हम क्या देखते हैं कि जो हमारा एल्गी है स्पाइरोगायरा है वो आपके एक पर्टिकुलर कंसंट्रेशन पे, जैसे आप देख रहे हो कि पर्टिकुलर कंसंट्रेशन पे जो है आपकी ये एक्सेस अमाउंट में कंसंट्रेट हो जाती है, जबकि बीच में ये स्मॉल अमाउंट में जो है प्रेजेंट होती है। तो आप ये देखें कि रेड लाइट और ब्लू लाइट, ठीक है, इनके आसपास जो है आपकी स्पाइरोगायरा एक्सेस अमाउंट में जो है एक्यूमुलेट हो गई, ठीक। तो यहाँ जहाँ पे आपकी एल्गी प्रेजेंट है जो ऐसी बात है वो वहां पे फोटोसिंथेसिस होगी। तो ये क्या शो करती है कि आपकी रेड एल्गी और ब्लू एल्गी ब्लू लाइट, ठीक है, वो मोस्ट इफेक्टिव होती है फोटोसिंथेसिस के लिए। अब्जॉर्प्शन लाइट एनर्जी हैज थ्री वे, फर्स्ट वन बाय कन्वर्टिंग एक्स्ट्रा एनर्जी इनटू द हीट फॉर्म, दैट इज कॉल्ड द फ्लोरेसेंस। सेकंड, ट्रांसफर ऑफ एनर्जी नॉट इन फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रॉन डायरेक्टली टू नेबरिंग मॉलिक्यूल्स बाय प्रोसेसिंग रेजोनेंस एनर्जी ट्रांसफर, फोस्टर ट्रांसफर। थर्ड इज बाय ट्रांसफरिंग ऑफ हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन टू अनदर मॉलिक्यूल्स, दैट इज यू कैन से द नेबरिंग मॉलिक्यूल्स। इन दिस स्टेट सिंगलेट स्टेट प्लस में ग्राउंड स्टेट टू नॉर्मल स्टेट ऑफ एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स, देन आफ्टर दैट इज गोन इन टू द एक्साइटिंग स्टेट। तो वट इज द एक्साइटिंग स्टेट? एक्साइटिंग स्टेट इज द फोटोन ऑफ लाइट स्ट्राइक विद मॉलिक्यूल्स, इट आउटर वैलेंस इलेक्ट्रॉन पुश इन टू द हायर एनर्जी ऑर्बिट, दैट स्टेट इज कॉल्ड द एक्साइटिंग स्टेट। देन नेक्स्ट वन आपका आता है फ्लोरिसेंस। फ्लोरिसेंस क्या है, ठीक है, फ्लोरिसेंस में जो आपकी एनर्जी, जैसे मैंने कहा कि जो लाइट एनर्जी आ रही है और आपकी हिट की फॉर्म में कुछ एनर्जी लॉस होती है, ठीक है, तो उसमें जो एक्साइटिंग मॉलिक्यूल्स होता है पहले सिंगलेट स्टेज में जाता है और सिंगलेट से वो ग्राउंड स्टेट में आता है, ठीक है। तो ये जो आपकी प्रोसेस होती है या आप ये कह सकते दैट इज द पाथ, इट इज कॉल्ड द फ्लोरिसेंस। एंड इन फॉस्फोरिसेंस एक्साइटिंग मॉलिक्यूल्स आर फर्स्टली गोज इनटू सिंगलेट स्टेट देन ट्रिपलेट स्टेट, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द फ्लोरिसेंस एंड फ्लोरिसेंस द फॉस्फोरिसेंस। इन फ्लोरिसेंस इट इज ओनली गोज टू सिंगलेट स्टेट देन ग्राउंड स्टेट, बट
in phosphorescence, it is goes to exciting triplet state and after then goes to the ground state. Triplet state energy used in the photochemical reactions. In photochemical reaction of photosynthesis are faster known as chemical reactions. Chlorophyll 3 state. Yeah, triplet state, first single state, second single state or triplet state, metastable state. You can say that triplet state is the metastable state. Chlorophyll molecules is more reactive due to longer life period, that is 10 to power minus 2 seconds. Photosynthetic unit. Photosynthetic unit is made by the 8 minimum photons plus 300 chlorophyll molecules to produce 1 mole of the oxygen. Chlorophyll molecules act as the antenna complex which collect the light and transfer the energy to the reaction center. Then reaction center plus chlorophyll molecules form the photosynthetic unit. Hill reaction. Hill reaction, it is associated with the photosystem too, where the photolysis of water occur and oxygen involved. Then photosystem 2 drive light transferred to electron from water to non-photophysiological oxidant. That is called the Hill reagent. Example ke toor pe humne liya NAD positive, which is the biological electron acceptor in the chloroplast. ठीक है, लेकिन Hill reaction में क्या है कि हमने artificial component लिया, that is DCPIP, that is 2,6-dichlorophenol, indolphenol dye. इसमें water लिया, NADP लिया and NADPH की formation हुई और hydrogen and oxygen involved हुआ. Emerge red drop यानी कि red light पे आपका photosynthetic का down हो जाना. तो emergence जो है scientist है 1970 and C. Lewis 1943 उन्होंने chlorella एलगी पे एक्सपेरिमेंट किया. ड्रॉप ऑफ क्वांटम यील्ड बियॉन्ड रेड रीजन ऑफ स्पेक्ट्रम कॉल्ड द इमर्जेंट रेड ड्रॉप फिनोमेना. इट सजेस्ट दैट लाइट ऑफ वेवलेंथ ग्रेटर देन 680 nm, दैट इज द रेड रीजन, इज लेस एफिशिएंट देन द लाइट ऑफ शॉर्ट वेवलेंथ. देन क्वांटम यील्ड क्या है? क्वांटम यील्ड है नंबर ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस पर फोटोन अब्सॉर्ब ऑफ द लाइट, इज कॉल्ड द क्वांटम यील्ड. Quantum requirement, number of photon needed for production of one molecule of oxygen is called the quantum required. Immersion enhancement effect, it is the rate of photosynthesis was 2 to 3 times greater when applied simultaneously red and far red light. Then sum of rate obtained with each beam separately. इमर्सन एनहांसमेंट इफेक्ट कहता है जब हमने रेड और फार रेड लाइट डाली तो फोटोसिंथेटिक जो प्रोडक्ट हमारा बना है वो 2 से 3 गुना हो गया. ठीक है, तो ये हमें प्रूव करता है कि फोटोसिंथेसिस में जो है 2 फोटोसिस्टम होते हैं जो आपके कॉन्टिन्यूस काम करते हैं, साइमल्टेनियसली वर्क करते हैं और तभी आपका फोटोसिंथेसिस प्रोडक्ट आपका बनता है. Photosystem pigment. Pigment system of photosystem. It has 2 parts. First one is the photochemical reaction center or tap center. Second is the antenna. Pigment bound to protein form pigment protein complex or pigment system photosystem. It is tightly packed with the membrane. तो photochemical reaction center जो है 2 part होते हैं, iron sulfur type 1 and pure phyton क्विनोन टाइप 2. इसका फंक्शन होता है कन्वर्ट फोटोन एनर्जी, सेकंड सेपरेट द चार्ज फ्रॉम इनिशियल इलेक्ट्रॉन. सेकंड आता है एंटेना कॉम्प्लेक्स और लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स. इट इज मेड बाय द क्लोरोफिल्स एंड एसेसरी पिगमेंट्स. नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट प्रोटीन पिगमेंट्स कॉम्प्लेक्सेस आर प्रेजेंट इन द एंटेना. इट कैप्चर द लाइट एनर्जी एंड ट्रांसफर टू द रिएक्शन सेंटर by the process of resonance energy transfer. It is varies in size, that is the 200 to 300 chlorophylls
रिएक्शन सेंटर। ऑल फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म पोजेस एंटेना कॉम्प्लेक्स, एग्जांपल हेलो बैक्टीरिया। एंटेना कॉम्प्लेक्स जो होता है आपका, लाइट एनर्जी कैप्चर करता है और उस एनर्जी को कन्वर्ट करके रेजोनेंस एनर्जी ट्रांसफर के थ्रू आपका रिएक्शन सेंटर में भेजता है। तो प्रोसेस क्या हुई कि लाइट एनर्जी एंटेना कॉम्प्लेक्स के द्वारा रिसीव की जाती है, इस एनर्जी को ट्रांसफर किया जाता है रिएक्शन सेंटर में। रिएक्शन सेंटर से आपके जो है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर जो होता है, आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है और आपकी इनिशियल इलेक्ट्रॉन फ्लो यानी कि लाइट रिएक्शन जो आपकी शुरू हो जाती है प्लांट के अंदर। डिफरेंस बिटवीन फोटो सिस्टम वन एंड टू, फर्स्ट वन इज द लोकेशन। फोटो सिस्टम वन इज प्रेजेंट इन द ग्रेना एंड स्टोमा लैमेली ऑफ द क्लोरोप्लास्ट, जबकि फोटो सिस्टम टू प्रेजेंट इन द पार्टीशन और ऑप्रेस्ड मेम्ब्रेन ऑफ द ग्रेना थैलिकोइड्स। सेकेंड साइज फोटो सिस्टम वन इज द 11 nm, जबकि फोटो सिस्टम टू का साइज होता है 17.5 nm होता है। फोटोकेमिकल रिएक्शन सेंटर ऑफ क्लोरोफिल ए फोटो सिस्टम वन में जो होता है P700 होता है, जबकि फोटो सिस्टम टू में ये P680 होता है। ट्रैप सेंटर, कोर सेंटर या P700 कंपोनेंट्स, तो इसमें जो आपके ट्रैप सेंटर कंपोनेंट कह सकते हैं, तो फोटो सिस्टम वन में क्लोरोफिल ए 700, साइटोक्रोम एफ, साइटोक्रोम बी, आयरन सल्फर प्रोटीन्स एंड सम अननोन रिड्यूसिंग एजेंट प्रेजेंट होते हैं, जबकि फोटो सिस्टम टू में ये क्लोरोफिल 680, 30-40 क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स, टू और मोर इलेक्ट्रॉन डोनर और एक्सेप्टर सच एज द क्विनोन पियोफाइटिन्स आर प्रेजेंट। फिफ्थ, लाइट हार्वेस्टिंग सिस्टम। फोटो सिस्टम वन में जो है आपका क्लोरोफिल और बी दोनों जो होते हैं 200 मॉलिक्यूल्स के बने होते हैं, लेस नंबर ऑफ कैरोटेनॉइड प्रेजेंट होते हैं, फाइकोबिलिंस प्रेजेंट होते हैं और हाई क्लोरोफिल ए एंड बी रेशो होता है, जबकि फोटो सिस्टम टू में ये क्लोरोफिल और क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स अबाउट 200 के करीब होते हैं। इसमें जो होते हैं मोर नंबर ऑफ कैरोटेनॉइड्स होते हैं, लो क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल बी रेशो होती है। फोटो सिस्टम वन में इलेक्ट्रॉन डोनर जो होता है आपका, वो आपके फोटो सिस्टम टू से ड्राइव होता है, जबकि फोटो सिस्टम टू में डिफरेंट आपके इलेक्ट्रॉन डोनर होते हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपके फोटो फॉस्फोराइलेशन के लिए, ऑक्सीजन इवोल्यूशन के लिए एंड इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं टू फोटो सिस्टम वन। फोटो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम इन फोटो सिस्टम वन इज द साइक्लिक एंड नॉन साइक्लिक, जबकि फोटो सिस्टम टू में ये जो होता है नॉन साइक्लिक होता है। स्टेजेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, तो स्टेजेस हम कहते हैं कि फोटोसिंथेसिस में टू स्टेजेस होते हैं। फर्स्ट वन इज द लाइट रिएक्शन, सेकेंड इज द डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन को करने के लिए हमें लाइट की जरूरत पड़ती है, जबकि डार्क रिएक्शन के लिए हमें जो है लाइट की आवश्यकता नहीं होती, वो प्लांट के अंदर होती रहती है। समटाइम्स स्टूडेंट थिंकिंग अबाउट दिस डार्क रिएक्शन अकर एट द नाइट टाइम, दैट इज रॉन्ग। द डार्क रिएक्शन अकर इन ड्यूरिंग द डे बिकॉज फोटोसिंथेसिस रिएक्शन कंप्लीट अकर इन द ड्यूरेशन ऑफ द लाइट, आपकी दिन में ही जो आपकी फोटोसिंथेसिस होती है। तो इसमें ये जो दो आपके स्टेजेस होते हैं उसमें ये क्या कहना चाह रहा है कि लाइट रिएक्शन के लिए हमें लाइट की जरूरत पड़ती है, जबकि डार्क रिएक्शन के लिए हमें लाइट की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो प्लांट के अंदर अपने आप होती रहती है, यानी कि ये जो है लाइट पे इंडिपेंडेंट है। ठीक है, तो लाइट और डार्क रिएक्शन में क्या डिफरेंस है। फर्स्ट वन इज द फेज, लाइट रिएक्शन इज डिपेंड ऑन द लाइट बट डार्क रिएक्शन इज नॉट डिपेंड ऑन द लाइट। सेकेंड अक्रेंस, लाइट रिएक्शन अकर इन द ग्रेना बट डार्क रिएक्शन अकर इन द स्टोमा। थर्ड रिएक्शन टाइप्स, इट इज फोटोकेमिकल मीन्स फोटो यानी कि लाइट की आवश्यकता पड़ेगी आपकी रिएक्शन होने के लिए, बट इन डायरेक्ट रिएक्शन इट इज द केमिकल रिएक्शन। देन नेक्स्ट इज द प्रोडक्ट, लाइट रिएक्शन में ATP और NADPH बनता है, जबकि डायरेक्ट रिएक्शन में ATP और NADP यूटिलाइज होता है, फ्रक्टोज बनता है आपका लास्ट में। रिएक्शन अकर
इसमें ऑक्सीडेशन ऑफ वाटर होता है, जबकि डायरेक्ट रिएक्शन में रिडक्शन ऑफ CO2 होती है। टाइप लाइट रिएक्शन में साइक्लिक और नॉन साइक्लिक होती है, जबकि डायरेक्ट रिएक्शन में जो आपकी साइक्लिक होती है, जिसमें हम C3 साइकिल कहते हैं, और C4 प्लांट में C4 और C3 दोनों ही साइकिल होती है। ठीक, एविडेंस फॉर द टू फेज ऑफ फोटोसिस्टम। फर्स्ट वन इज द फ्लैशिंग लाइट एक्सपेरिमेंट, सेकेंड इज टेम्परेचर कोफिशियंट, थर्ड इज कार्बन डाइऑक्साइड रिडक्शन इन डार्क। तो फ्लैश लाइट में क्या कहता है कि वारबर्गर ने एक्सपेरिमेंट किया एक ग्रीन एल्गी, दैट इज कॉल्ड द क्लोरिला। ठीक है, उसने कॉन्टिन्यूस लाइट दी तो आपका फोटोसिंथेसिस जो प्रोडक्ट बना वो कम बना, लेकिन जैसे उसने लाइट और डार्क अल्टरनेट फॉर्म में दी तो जो फोटोसिंथेटिक यील्ड थी वो आपकी बढ़ गई। तो इससे प्रूफ होता है कि फोटोसिस्टम में जो है दो फेज होते हैं, दैट इज द लाइट फेज एंड डार्क फेज। सेकेंड इज टेम्परेचर कोफिशियंट। टेम्परेचर कोफिशियंट या क्यू टाइम, इट इज द रेट ऑफ द रिएक्शन एट ए गिवन टेम्परेचर ऑफ टाइम जी टू ए टेम्परेचर लेस देन 10 डिग्री। इट इज वैल्यू फॉर प्योर केमिकल रिएक्शन इज टू और मोर टाइम, बट फोटोकेमिकल रिएक्शन इट इज यूनिट। ब्लैकमैन एक्सपेरिमेंट शोज दैट क्यू टाइम इज यूनिटी इन लो इंटेंसिटी लाइट इंटेंसिटी, सो फोटोकेमिकल रिएक्शन अकर, बट इट इज मोर देन टू टाइम्स और मोर इन द वेल एल्यूमिनेटेड प्लांट्स। इट शोज दैट देर विल बी थर्मल केमिकल रिएक्शन इज ऑल्सो प्रेजेंट। थर्ड इज कार्बन डाइऑक्साइड रिडक्शन इन डार्क बाय द केल्विन। तो केल्विन एक्सपोज ग्रीन प्लांट टू द लाइट इन प्रेजेंस ऑफ CO2, देन ट्रांसफर इमिडिएटली इन टू डार्क विद सप्लाई ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड। ही ऑब्जर्व दैट कार्बोहाइड्रेट इज फॉर्म्ड। इट शोज दैट कि फर्स्ट पार्ट इज द लाइट रिएक्शन विच इज प्योरली फोटोकेमिकली, एंड सेकेंड पार्ट इज द डार्क रिएक्शन विच इज द थर्मोकेमिकली, एंड कार्बोहाइड्रेट इज द फॉर्म्ड। देन फर्स्ट वन इज द लाइट रिएक्शन। लाइट रिएक्शन इट कन्वर्ट लाइट एनर्जी इन टू NADPH2 एंड ATP। इट इज द फास्ट प्रोसेसिंग। इट कम्प्लीट इट्स साइकिल इन 1×10⁻⁴ सेकेंड। इट हैज टू पार्ट, साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन एंड नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन। फोटोफॉस्फोरिलेशन, वॉट इज द फोटोफॉस्फोरिलेशन? फोटोफॉस्फोरिलेशन इट इज द फॉर्मेशन ऑफ ATP फ्रॉम ATP एंड द फॉस्फोर बाय यूटिलाइजेशन ऑफ द लाइट एनर्जी। लाइट रिएक्शन हैज टू पार्ट, साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन। ठीक है, इसको हम कहते हैं कि साइक्लिक फोटो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट एंड नॉन साइक्लिक फोटो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट, और आल्सो कॉल्ड द नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, और आल्सो कॉल्ड द जेड स्कीम। कंपोनेंट ऑफ द लाइट रिएक्शन, देयर आर डिफरेंट कंपोनेंट। फर्स्ट इज द टू फोटो सिस्टम, दैट इज द फोटो सिस्टम 1 एंड फोटो सिस्टम 2, in which it is photo oxidation phase. Second is the water oxidizing system, where electron is supplied to photosystem 2 and photolysis occur in this system. Third is enzyme complex, that is the FT-NADP oxidoreductase. Fourth is the ATPase or coupling factor, jahan pe ATP generate hoti hai. Electron transport system to carry electron from photosystem 2 to photosystem 1 and to NADP. It consists of cytochrome BF, enzyme complex and mobile carriers, that is the plastocyanin, plastocyanin and ferredoxin. Plastocyanin and ferredoxin, they are the subtle system in the light reactions. Plastocyanin acts as the subtle between the photosystem 2 and the cytochrome B. Plast, you can see in this diagram.
और साइटोक्रोम B6 इसके बीच का स्ट्रेस सिस्टम हो गया क्योंकि इंटर कन्वर्टेबल है, मोबाइल हो गया कन्वर्ट। सेकेंड है पीसी प्लास्टोसाइनिन जो कि आपकी साइटोक्रोम B6 और P700 के बीच में। तीसरा FD आपका जो कि आपकी PQ और P700 फोटो सिस्टम 1 के बीच का है। देन नेक्स्ट आपका आता है दैट इज द कंप्लीट लाइट रिएक्शन। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो है फोटोलिसिस ऑफ वाटर होता है जहाँ पे आपकी ऑक्सीजन निकलती है और 4 हाइड्रोजन प्लस में 4 इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। 4 हाइड्रोजन आपके एटीपी कॉम्प्लेक्स में जाते हैं जहाँ पे आपकी एटीपी सिंथेसिस होती है, जबकि 4 इलेक्ट्रॉन जेड बाय अननोन फैक्टर दैट इज द जेड इसके द्वारा फोटो सिस्टम 2 में जाते हैं। और आपकी जैसे लाइट फोटो सिस्टम 2 पे पड़ती है ये 4 इलेक्ट्रॉन आपके जो है हेल्प करते हैं और आपका फोटो सिस्टम 2 आपका एक्साइटिंग स्टेट में जाता है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन आपका प्योफाइटिन में जाता है, प्योफाइटिन से आपका क्यूनीन ए और बी में जाता है, क्यूनोन ए बी से आपका प्लास्टो क्यूनोन में जाता है जो कि इंटर कन्वर्टिबल होता है प्लास्टो क्यूनोन प्लास्टो हाइड्रोक्यूनोन के साथ। ठीक है, यहाँ से आप 2 हाइड्रोजन जो आपके एटीपी कॉम्प्लेक्स में जाते हैं और एटीपी सिंथेसिस का में हेल्प करते हैं। यानी कि आप क्या कह सकते हैं कि एटीपी कॉम्प्लेक्स में 4 हाइड्रोजन आपके फोटोलिसिस ऑफ वाटर की तरफ से आते हैं और 2 हाइड्रोजन आपके प्लास्टोक्विनोन और साइटोक्रोम बी की तरफ से या प्लास्टोक्विनोन की तरफ से आते हैं जिसके कारण आपका एटीपी फॉर्मेशन होता है। ठीक है, अब यहाँ से आपका साइटोक्रोम B6 और BF कॉम्प्लेक्स से आपका प्लास्टोसाइनिन में जाता है जो कि मोबाइल आपका पिगमेंट होता है। यह आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है P700 में जो कि एक्साइटिंग स्टेट में चला जाता है लाइट एनर्जी के साथ। ठीक है, तो रेड लाइट पड़ने के बाद जब ये एक्साइटिंग स्टेट में चला जाता है तो वहां पे अननोन फैक्टर A0A1 इसको रिसीव करता है और इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है आयरन सल्फर कॉम्प्लेक्स में। वहां पे आयरन सल्फर कॉम्प्लेक्स जो है फेरोडोक्सिन की प्रेजेंस इलेक्ट्रॉन जो है फेरोडोक्सिन को ट्रांसफर करता है। यहाँ से हमारा जो है पता चलता है कि हमारा साइक्लिक चलेगा या नॉन साइक्लिक रिएक्शन। अगर ये FNR ठीक है आप फेरोडोक्सिन NADPH रिडक्टेज इसके थ्रू जाता है तो आपके यहाँ NADPH की फॉर्मेशन होती है, यानी कि ये दो या आपके एनर्जी फॉर्मेशन हो गई तो ये आपका नॉन साइक्लिक हो गया और रिएक्शन आपकी जो है जेड साइक्लिक के अकॉर्डिंग हो गई। ठीक है, अगर आपका FD इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है PQ को तो वो प्रेजेंस में FDPQ ऑक्सीडो रिडक्टेज इस एंजाइम की प्रेजेंस में ATP की फॉर्मेशन करता है और आपकी जो साइकिल होती है वो आपकी साइक्लिक जो साइकिल होती है वो आपकी साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट बन जाता है। आपके क्यू जैसे हमने कहा कि PQ प्लास्टोक्विनोन जो है प्लास्टो हाइड्रोक्विनोन में कन्वर्ट हो जाता है तो यहाँ हाइड्रोजन कहाँ से आता है दैट इज फ्रॉम द स्टोमा 2 हाइड्रोजन। तो दैट इज ओवरऑल दिस प्रोसेस इज द लाइट रिएक्शन। प्योफाइटिन प्योफाइटिन इट इज अ क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स इन विच मैग्नीशियम 2 पॉजिटिव इज रिप्लेस्ड बाय द 2 हाइड्रोजन। प्लास्टोक्विनोन प्रेजेंट इन बोथ टाइटली एंड लूजली बाउंड। QA इट इज द प्राइमरी क्विनोन बाउंड टू D2 प्रोटीन एंड QB इज द सेकेंडरी क्विनोन विच इज बाउंड टू द D1 प्रोटीन। फोटोसिंथेटिक एक्टिव क्विनोन प्रेजेंट बाय कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। QA इट इज फोटो रिड्यूस्ड इन टू द प्लास्टोसेमिक्विनोन विच इज ली हाफ रिड्यूस्ड। QB 2 हाइड्रोजन और 2 इलेक्ट्रॉन्स गेन करने के साथ प्लास्टो क्विनोन में कन्वर्ट हो जाता है दैट इज कॉल्ड इट इज इंटर कन्वर्टेबल इन टू प्लास्टो हाइड्रोक्विनोन दैट इज द फुली रिड्यूस्ड। अदर एक्टिव क्विनोन्स आर यूबिक्विनोन इन द ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, मिनाक्विनोन पर्पल फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, फाइलोक्विनोन इन फोटोसिस्टम 2 एंड प्लास्टोक्विनोन इन फोटोसिस्टम फाइलोक्विनोन इन फोटोसिस्टम 1 एंड प्लास्टोक्विनोन इन द फोटोसिस्टम 2। साइटोक्रोम B6F कॉम्प्लेक्स विच इज लाई बिटवीन द फोटोसिस्टम 2 एंड 1 इट ऑक्सीडाइज प्लास्टोक्विनोल एंड पंप प्रोटोन फ्रॉम स्टोमा इन टू थैलेकोइड मेम्ब्रेन। साइटोक्रोम F ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन टू द प्लास्टोसाइनिन
वन डिस्क की आयरन सल्फर प्रोटीन, टू बी टाइप हीम्स, वन सी टाइप हीम्स, प्लास्टोसाइनेंस, इट इज स्मॉल वाटर सोल्यूबल एंड कॉपर कंटेनिंग प्रोटीन दैट ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन बिटवीन साइटोक्रोम एफ कॉम्प्लेक्स एंड P700. कॉपर एटम, इट इज द इलेक्ट्रॉन कैरियर इन द प्लास्टोसाइनेंस. फाइलोक्विनोन, दैट इज द विटामिन K1. इट ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन टू द आयरन सल्फर सेंटर, दैट इज 4Fe और 4 सल्फर कंपाउंड. फेरोडोक्सिन, इट इज द स्मॉल वाटर सोल्यूबल आयरन सल्फर प्रोटीन. FNR, सोल्यूबल प्रोटीन, दैट इज द सोल्यूबल फ्लेवो प्रोटीन. फेरोडोक्सिन, NADPS एंड रिडक्टेज, कैटेलाइज ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम रिड्यूस फेरोडोक्सिन टू NADPS. 2 इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड फ्रॉम रिडक्शन ऑफ टू NADPS. तो ओवरऑल रिएक्शन वी कैन से इज दैट फोटोलिसिस ऑफ वाटर, जहाँ पे आपका ऑक्सीजन जो है क्रिएट होता है फ्रॉम वाटर, एंड 4 इलेक्ट्रॉन आपके फोटो सिस्टम टू में जाते हैं. वहां से ये फोटो सिस्टम टू से जो आपकी एक्साइटिंग स्टेट में जाते हैं फोटो सिस्टम टू, और 4 हाइड्रोजन 4 इलेक्ट्रॉन लेके आपकी जो है फोटो सिस्टम वन में जाते हैं. फोटो सिस्टम वन में जाने के बाद आपका क्रिएट होता है 2NADPH. देन ऑक्सीजन ऑक्सीजन इन्वॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, इट इज लोकेशंस प्रेजेंट इन द लुमिनल सर्फेस ऑफ थैलेकुलेट मेम्ब्रेन कंटेनिंग सिवरल प्रोटीन्स, मैग्नीज स्टेबलाइज प्रोटीन्स PSPP एंड PSPQ, प्लस में 4 मैग्नीशियम विथ कैल्शियम आयन्स, क्लोरीन नेगेटिव बाइकार्बोनेट आयन. इट ऑक्सीडाइज वाटर्स एंड पास इलेक्ट्रॉन टू फोटो सिस्टम टू. इन्वॉल्व 5 डिफरेंट स्टेट्स S0 to S4 by proton driving redox reaction. Tyrosine residue in D1 protein of the photosystem 2 reaction center form radicals. At each step, extreme short flash light, that is protons, is required and 1 electron released. So total 4 electrons are released from the oxygen involving center. In fourth stage, oxygen released along with 4 hydrogen and S4. Only 1 electron passed from manganese center to the D1 protein. YZ is the electron carrier between oxygen involving complex and photosystem 2. This is the structures. I already said that ki aapka oxygen involving center mein 5 stage hote hain, that is S1 to S4, S0 to S4, S0, 1, 2, 3, 4. आपकी जो ऑक्सीजन इन्वॉल्व हो रही है वो S4 से हो रही है, ठीक है. और हर एक सेंटर से S0 से आपका जो है अननोन इलेक्ट्रॉन कैरियर की तरफ जाता है. तो आप देख रहे हो S1 से S2 से एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है, S2 से S3 से एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है. तो हर एक स्टेज से एक एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है आपका, तो टोटल 4 इलेक्ट्रॉन जो है फोटो सिस्टम टू में आपके जाते हैं. ATP सिंथेसिस, जैसे कि मैंने कहा कि आपकी एक सिस्टम ATP कॉम्प्लेक्स होता है जहाँ पे के ATP सिंथेसिस होते हैं, और वो आपके प्रोटोन लेता है फ्रॉम ऑक्सीजन वाटर, ठीक है, जहाँ पे आपका ऑक्सीजन इन्वॉल्व होता है और 4 हाइड्रोजन और 4 मतलब कि आपके इलेक्ट्रॉन बनते हैं. तो जो 4 प्रोटोन बनते हैं आपके ड्यूरिंग द फोटोलिसिस ऑफ वाटर, वो आपके जाते हैं ATPase कम्प्लेक्स में. तो ATPase सिंथेसिस ड्यू टू इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोटोन ग्रेडियंट विच जनरेट प्रोटोन मोटिव फोर्स. अब जो 8 प्रोटोन 4 बाय इस फोटो सिस्टम जनरेट 1 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन एंड 4 प्रोटोन्स फ्रॉम द थैलेकोइड मेम्ब्रेन, टोटल 12 प्रोटोन रिलीज इन द ल्यूमन. It pass back into the stoma by ATP synthase, that is the F0 CF1 ATPase.
प्रोडक्शन ऑफ फोर मॉलिक्यूल्स एटीपी पर मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन इन योर, यानी कि ये क्या कह रहा है कि एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जब क्रिएट होगा तो यहाँ जो है चार मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी की फॉर्मेशन होगी। नेक्स्ट आप पता है डिफरेंस बिटवीन नॉन साइक्लिक फास्फोरिलेशन और साइक्लिक फास्फोरिलेशन। तो फर्स्ट वन आप तक फोटो सिस्टम इन्वॉल्व, नॉन साइक्लिक में दोनों सिस्टम इन्वॉल्व होते हैं फोटो सिस्टम वन एंड टू, जबकि साइक्लिक में ओनली फोटो सिस्टम वन इन्वॉल्व होता है। इलेक्ट्रॉन फ्लो फ्लो तो नॉन साइक्लिक में ये जो होता है फ्रॉम कोर सेंटर इज यूज्ड अप इन द रिड्यूस्ड एनर्जी पीएस, जबकि साइक्लिक में फ्रॉम कोर सेंटर रिटर्न टू द सेम प्लेस। इलेक्ट्रॉन डोनर जो होता है रिक्वायर्ड टू न्यूट्रलाइज, जबकि साइक्लिक में नो एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन रिक्वायरमेंट नहीं होती। प्रोडक्ट आपके नॉन साइक्लिक में एटीपी और एनएडीपी दोनों बनती है, जबकि साइक्लिक में ओनली एटीपी जनरेट होती है। फोटोलिसिस ऑफ वाटर जो आपके नॉन साइक्लिक में प्रेजेंट होते हैं और आपकी ऑक्सीजन इन्वॉल्व होती है, जबकि साइक्लिक में आपकी ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं होती। फंक्शन नॉन साइक्लिक में जो है सप्लाई एसिमिलेटरी पावर फॉर द सिंथेसिस ऑफ कार्बोहाइड्रेट इन द डायरेक्ट रिएक्शन, जबकि साइक्लिक में ओनली एडिशन ऑफ एटीपी रिक्वायर्ड फुलफिल। न्यूमेरिकल है जैसे कि एटीपी सिंथेसिस जब हम कहते हैं इन माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट डिपेंड ऑन ईपीजी व्हिच जनरेट ट्रांसलोकेशन ऑफ प्रोटॉन अक्रॉस द मेम्ब्रेन। हाउएवर कंपोनेंट ऑफ ईपीजी डिफर इन माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट एक्सप्लेन। तो इसका सॉल्यूशन क्या है कि नेट इफेक्ट ऑफ प्रोटॉन ट्रांसलोकेशन सिमिलर इन बोथ बट ईपीजी डिफरेंट इन बोथ। इन क्लोरोप्लास्ट पीएच स्टोमा पीएच इज 8 एंड थैलोकोइड स्पेस पे पीएच 5 होता है, तो ईपीजी डिफरेंस इज 3 टू 3.5 यूनिट। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इज इक्वल टू 200 एमवी मिलीवोल्ट पर पीएच यूनिट। तो अगर इसको हम डिफरेंस कितने का आ रहा है क्लोरोप्लास्ट में 3 टू 3.5, तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 200 से तो ये कितना हो गया, दैट इज द 600 टू 700 मिलीवोल्ट हो गया आपका क्लोरोप्लास्ट में। इन माइटोकॉन्ड्रिया में मैट्रिक्स का पीएच 8 होता है जबकि साइटोसोल्स का 7 होता है, तो पीएच ग्रेडिएंट 1 हुआ, यानी कि इसमें इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ओनली 200 मिलीवोल्ट हुआ। तो आपका ईएमएफ जो है माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है, द ईएमएफ अक्रॉस माइटोकॉन्ड्रिया इन द मेम्ब्रेन इज द सेम एज द क्लोरोप्लास्ट मेम्ब्रेन, ठीक है, इट इज बिकॉज ऑफ द मेम्ब्रेन पोटेशियम। द फॉर्मेशन ऑफ एटीपी ड्यू टू लाइट इंड्यूस्ड साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो कॉल्ड साइक्लिक फॉस्फोरिलेशन। तो नो एनएडीपीएस एंड ओ2 इवोल्यूशन अकर इन द साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो। तो आप ये कह सकते हैं कि आपके इसी ईपीजी के डिफरेंस के कारण ही जो आपका क्लोरोप्लास्ट और आपके माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, इन दोनों में जो एनर्जी जनरेट होती है वो आपके डिफर कर जाती है। देन इनहिबिटर ऑफ फोटोफॉस्फोरिलेशन, फर्स्ट वन इज द डीसीएमयू एंड सेकंड इज द पैराक्विट। डीसीएमयू इज 3-4 डाइक्लोरोफिनाइल 1 डायमिथाइल यूरिया, इट इज आल्सो कॉल्ड द ड्यूरोन, इट इज हर्बिसाइड, स्टॉप ऑक्सीजन प्रोडक्शन ड्यूरिंग द फोटोसिंथेसिस, इट कंपीटेट विद द प्लास्टोक्विनोन फॉर द क्यूबी बाइंडिंग साइट ऑफ फोटोसिस्टम 2, इट ब्लॉक इलेक्ट्रॉन फ्लो फ्रॉम फोटोसिस्टम 2 टू साइटोक्रोम B6F कॉम्प्लेक्स, और यू कैन से नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट। सेकेंड इज पैराक्विट, पैराक्विट इज ऑल्सो हर्बिसाइड, इट ब्लॉक इलेक्ट्रॉन फ्लो बिटवीन फेरोडोक्सिन एसेप्टर एंड एनएडीपीएच, इट रिड्यूस ऑक्सीजन टू सुपरऑक्साइड्स एंड ऑक्सीजन इट इज फ्री रेडिकल लीड रैपिड लॉस ऑफ क्लोरोफिल एक्टिविटी, इट इज इनहिबिटर ऑफ साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट यानी फोटोसिस्टम 1। तो आप ये कह सकते हैं डीसीएमयू जो है आपको इनहिबिट करता है नॉन साइक्लिक ट्रांसपोर्ट इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट का, जबकि पैराक्विट करता है पैराक्विट इनहिबिट करता है साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट से। नेक्स्ट टॉपिक इज डार्क रिएक्शन और
You can see the C3 cycle. It is also called the reductive pentose phosphate cycle, biosynthesis pathway, or photosynthetic carbon cycles. इसको हम reductive pentose phosphate cycle इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जो last में जो product होता है, ठीक है, वो आपका जो 5 कार्बन होता है और जो इनिशियल प्रोडक्ट होता है वो भी 5 कार्बन का होता है. तो 5 कार्बन का जो है ये रिड्यूस होता है, डिफरेंट फॉर्म में जाता है, ठीक है, रिजनरेट करते हैं डिफरेंट फॉर्म ऑफ कार्बन के, और लास्ट में जो आपका 5 कार्बन जो है आपका प्रोडक्ट बनता है. इसलिए इसको जो है रिडक्टिव पेंटोज फॉस्फेट साइकिल कहते हैं. इसमें जो होते हैं CO2 रिडक्शन होती है एंड फिक्सेशन होती है. अक्रेंस यूकैरियोट्स में ये स्टोमा ऑफ क्लोरोप्लास्ट में होता है, जबकि प्रोकैरियोट्स में ये साइटोसोल्स में होता है. C3 साइकिल जो है मेल्विन केल्विन एंड एंडी बेंसन ने डिस्कवर की थी, जिसके लिए इसको प्राइज भी दिया गया था. इट प्रोड्यूस द कार्बोहाइड्रेट, यानी कि ये जो है आपका फ्रक्टोज जो होता है, फ्रक्टोज की फॉर्मेशन आपकी C3 साइकिल में होती है. इसका जो फर्स्ट ट्रिपल प्रोडक्ट होता है वो होता है G3P, दैट इज द ग्लिसरेडाइड 3 फॉस्फेट, जो कि 3 कार्बन का कंपाउंड होता है. इसमें जो होता है 3 CO2 मॉलिक्यूल्स जो होते हैं आपके प्रोड्यूस होते हैं जब 1 मोल्स ऑफ द यूटिलाइज्ड होते हैं, नॉट प्रोड्यूस, 3 मोल्स ऑफ CO2 जो है आपके यूज्ड अप होते हैं और आपका 1 मोल ऑफ G3P का बनता है. When a dark ad leaf transfer to light, carbon fixation rate gradually increase. क्यों? क्योंकि जो एंजाइम की एक्टिविटी होती है लाइट के दौरान बढ़ जाती है. सेकेंड आपका जो होता है रिएक्शन इंटरमीडिएट, जो आपके इंटरमीडिएट बनते हैं रिएक्शन के दौरान, उनकी कंसेंट्रेशन बढ़ जाती है. तो मोस्ट ऑफ द जो कार्बन एंटर होते हैं वो डिफरेंट मेटाबोलाइट्स फॉर्मेशन करने में हेल्पफुल होते हैं. तो एज स्टडी रेट वन ऑफ द 6 मोलिक्यूल्स ऑफ 3P आर यूज्ड अप इन द मेटाबॉलिज्म एंड रिमेनिंग मोलिक्यूल्स इज रीजनरेटेड. फेज ऑफ C3 साइकिल, इसके 3 फेज होते हैं. फर्स्ट वन इज द कार्बोक्सिलेशन, सेकेंड वन इज द रिडक्शन, थर्ड वन इज द रीजनरेशन ऑफ रूबॉब. तो फर्स्ट वन इज द कार्बोक्सिलेशन. इन कार्बोक्सिलेशन रूबॉब यानी कि राइबुलोज बाइफॉस्फेट इन प्रेजेंस ऑफ द रूबिस्को एंजाइम और CO2, ठीक है, फॉर्मेशन करता है 3PGG यानी 3-फॉस्फोग्लिसरेट. सेकेंड रिडक्शन, इन रिडक्शन 3-फॉस्फोग्लिसरेट कन्वर्ट हो जाता है ग्लिसरल्डिहाइड 3-फॉस्फेट में. और थर्ड वन आपका आता है डीजनरेशन ऑफ रूबॉब. डीजनरेशन ऑफ रूबॉब में जो होता है आपका ग्लिसरल्डिहाइड 3-फॉस्फेट जो है फिर से 5 कार्बन रूबॉब में बन जाता है और आपकी रिएक्शन जो है रिपीटेड होती रहती है. तो इस साइकिल में आप देखोगे कि रूबॉब राइबुलोज 1,5 बाइफॉस्फेट जो होता है वो आपका यहाँ से रिएक्शन C3 शुरू हो जाती है, रूबिस्को की प्रेजेंट होती है, CO2 आपका CO2 वाटर जो यूटिलाइज किया जाता है, कार्बोक्सिलेशन होता है, 3-फॉस्फोग्लिसरेट बन जाता है. 3-फॉस्फोग्लिसरेट का जो रिडक्शन होता है यहाँ पे एनर्जी जो आपकी यूटिलाइज होती है ATP और NADPH जो आपकी यूटिलाइज हो जाती है, जो कि हमें कहाँ से मिलती है, दैट इज द लाइट रिएक्शन. ठीक है, तो लाइट रिएक्शन से जो हमें एनर्जी मिलती है वो यहाँ पे यूटिलाइज हो जाती है और आपका बनता है ग्लिसरल्डिहाइड 3-फॉस्फेट, जो कि आपके या तो स्टार्च बनाएगा या आपका सुक्रोज, यानी कि यहाँ से सीधे साइकिल से निकलता है फ्रक्टोज जो बाद में बना देता है सुक्रोज या स्टार्च में जो है बनता है. फिर ये जो है आपका ग्लिसरल्डिहाइड 3-फॉस्फेट ये रिजनरेट होता है डिफरेंट कंपाउंड में और अल्टीमेट जो कंपाउंड बनता है दैट इज द रूबिस्को 1,5 बाइफॉस्फेट. तो यहाँ भी जो आपकी रीजनरेशन में एनर्जी यूटिलाइज हो जाती है. देन नेक्स्ट वन आपका है दैट इज द C3 साइकिल. जैसे कि हमने कहा कि पहला आपका जो है स्टेप आपका जो है कार्बोक्सिलेशन होता है, यानी कि आपकी जो है CO2 आपकी जो है यूटिलाइज हो जाती है. तो यहाँ रूबॉब जो आपका इनिशियल कंपाउंड होता है रूबिस्को के एंजाइम के प्रेजेंट में आपका 3PGA बनता है. 3PGA से बनता है 1,3-बाइफॉस्फोग्लिसरेट
इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम काइनेज, और यहाँ पे जो है सिक्स मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी जो आपके यूटिलाइज हो जाते हैं। 1,3-bisphosphate फॉस्फोग्लिसराइड जो है आपका गैप में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, लेकिन कि ग्लिसराइड फॉस्फेट यहाँ पे जो है डिहाइड्रोजिनेज हो जाता है, यानी कि यहाँ पे हाइड्रोजन का रिमूवल हो जाता है और आपका जो है एनर्जी यूटिलाइज हो जाती है। आपका जो गैप है वो डीएचएपी में कन्वर्ट हो सकता है। डीएचएपी जो होता है डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन होता है, ठीक है, तो ये यहाँ पे आइसोमरेज दोनों आपका गैप यानी कि ग्लिसराइड 3 फॉस्फेट और आपका डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन जो होते हैं आइसोमर्स होते हैं, तो आइसोमरेज के फॉर्म में ये कन्वर्ट हो जाता है अपना। जब डीएचएपी और गैप ये दोनों मिलते हैं और आपका बनाते हैं फ्रक्टोज 1,6 फॉस्फेट इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम ट्रांस एल्डोलेज, तो ये जो आपका फ्रक्टोज 1,6 बाई फॉस्फेट है ये आपका जो है इसका वन कंपाउंड आपका जो है बाहर निकल जाता है इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च एंड द सुक्रोज, ठीक है, या तो स्टार्च की बनाएगा या फिर वो सुक्रोज बनाएगा। दूसरा आपका जो फ्रक्टोज जो है आपका ट्रांसकिटोलेज, ठीक है, ट्रांसकिटोलेज के थ्रू जाइलोलोज बाइफॉस्फेट में कन्वर्ट होता है, क्या गैप के साथ मिलके ये जो है एरिथ्रोज 4 फॉस्फेट जो कि आपका 4 कार्बन कंपाउंड होता है इसमें कन्वर्ट हो जाते हैं। डीएचएपी और एरिथ्रोज मिलके जो है सुडोहेप्टुलोज 1,7-5 फॉस्फेट बनाते हैं जो कि 7 कार्बन कंपाउंड होते हैं। गैप के साथ मिलके इन प्रेजेंस ऑफ ट्रांसकिटोलेज एंजाइम ये या तो राइबोलोज 5 फॉस्फेट बनेगा या जाइलोज 5 फॉस्फेट बनेगा। जाइलोलोज 5 फॉस्फेट बनेगा तो ये भी जो आपका कन्वर्ट हो जाता है राइबोज 5 फॉस्फेट में। राइबोलोज बाई फॉस्फेट होता है तो एंजाइम आइसोमरेज की प्रेजेंस में ये भी जो है राइबोज 5 फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पे हम जब फ्रक्टोज निकला था, ठीक है, तो क्या है कि गैप आपका जो है फ्रक्टोज और आपका एरिथ्रोज ये दोनों कंपाउंड जो है आपका सेलुलोज बाई फॉस्फेट बनाएंगे, तो एपिमरेज की एंजाइम की प्रेजेंस में ये राइबोज बाई फॉस्फेट बना देंगे। फिर क्या होता है कि आपकी काइनेज की प्रेजेंस में फिर से आपका इनिशियल कंपाउंड रूपो बन जाता है, दैट इज द रेगुलोज बाई फॉस्फेट, यहाँ भी आपकी एनर्जी यूटिलाइज होती है। रिमेम्बर दैट जो हमें ये सारी एनर्जी मिल रही है एटीपी या एनएडीपीएच के फॉर्म में, ये सारी है एनर्जी हमें लाइट रिएक्शन से मिली है, ठीक है, जो कि आपकी C3 साइकिल में यूज हो रही है और आपका जो प्रोडक्ट मिल रहा है दैट इज द फ्रक्टोज। ये फ्रक्टोज आपका दो फॉर्म में ट्रांसफर हो जाता है, या तो आपका सुक्रोज बनता है जो कि आपका ट्रांसपोर्टेबल है यानी कि डिफरेंट प्लांट के पार्ट में जाएगा, या फिर आपका जो है कन्वर्ट होगा स्टार्च में जो कि एक स्टोरेजेबल फॉर्म है यानी कि वो स्टोर किया जाता है। तो यहाँ पे 6 राउंड ऑफ गैल्वेन साइकिल जो होती है एक मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज बनाने के काम होती है, क्योंकि हर एक साइकिल में एक कार्बन ही रिड्यूस होता है और हमारे ग्लूकोज में 6 कार्बन है, इसलिए हमें 6 राउंड ऑफ गैल्वेन साइकिल की रिक्वायरमेंट होती है एक ग्लूकोज की फॉर्मेशन में। तो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल सिंथेसाइज करने के लिए 18 एटीपी और 12 एनएडीपीएच की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो सेकेंड इसका पॉइंट आता है कि इसमें जो है C3 यूनिट यानी कि आपकी जो हमारा इनिशियल था 3 PGA दैट इज 3 कार्बन, ठीक है, तो ये कहते हैं उसकी 5 यूनिट कन्वर्ट कर देती है 5 यूनिट ऑफ 5 कार्बन यूनिट दैट इज द 2 पब, ठीक है। तो 1CO2 फिक्स करने के लिए हमारी जो है 3 ATP और 2 NADPH की रिक्वायरमेंट होती है। देन रूबिस्को, जैसे कि हम उससे हम बात करें रूबिस्को दैट इज द इनिशियल एंजाइम व्हिच फिक्स द CO2 इन द C3 साइकल्स, ठीक है, तो ये इसकी हम बात करते हैं तो ये बाय फंक्शनल एंजाइम होता है। इट इज द पेस मेकर एंजाइम ऑफ द C3 साइकिल। 50% ऑफ सोल्यूबल प्रोटीन प्रेजेंट इन द क्लोरोप्लास्ट इज द रूबिस्को, तो ये जो होता है मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन या एंजाइम ऑन द अर्थ इज द रूबिस्को। तो इसकी जो होती है दो सब यूनिट होती है, एक लार्ज सब यूनिट होती है दूसरी आपकी स्मॉल सब यूनिट होती है, तो टोटली इसमें 8 लार्ज चेन, ठीक है, और 8 स्मॉल चेन होती है, क्योंकि ये जो आपका रूबिस्को होता है डायमर के फॉर्म में होता है, तो टोटल हमारी
चार डायमर बन गई, ठीक है। और इसका जो आपका हम कहते हैं मोलिकुलर वेट है, वो आपका जो है 5,40,000 डाल्टन। तो जब हम इसकी लार्ज यूनिट की बात करते हैं, तो लार्ज यूनिट का साइज जो होता है 55,000 डाल्टन होता है, ठीक है। ये जो क्लोरोप्लास्ट जीनोम को इनकोड करते हैं, और ये जो ये है बाइंडिंग, ये जो आपका डाइमर फॉर्म करने में हेल्प करता है। जबकि स्मॉल यूनिट जो आपकी होती है वो 13,000 डाल्टन होती है, और ये न्यूक्लियर जीनोम को इनकोड करती है। तो लार्ज यूनिट और स्मॉल सब यूनिट मिलके जो आपके डाइमर फॉर्म करते हैं। रेगुलेशन ऑफ रुबिस्को एंजाइम, रुबिस्को एंजाइम क्योंकि रुबिस्को बाई फंक्शनल होता है, यानी कि अगर CO2 की कंसेंट्रेशन है तो ये CO2 को फिक्स करता है और C3 साइकिल बनाता है। लेकिन अगर ऑक्सीजन की अमाउंट ज्यादा है तो आपका सीओ आपका कार्बोक्सिलेज की बजाय आपका ऑक्सीजनेज, क्योंकि इसके एंजाइम में भी है राइबुलोज बाई फॉस्फेट, ठीक है, कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज, लास्ट वाले सी से जो कार्बोक्सिलेज उसे ऑक्सीजनेज, यानी कि दोनों फंक्शनल ये काम कर रहा है। तो क्या कहता है कि जब CO2 की कंसेंट्रेशन हाई है तो कार्बोक्सिलेज एक्टिवेट हो जाएगा और आपकी C3 साइकिल बनाएगी, और अगर आपकी लो है CO2 की कंसेंट्रेशन तो ऑक्सीजनेज एक्टिवेट हो जाता है और वो फोटो रेस्पिरेशन परफॉर्म करता है। दूसरा आपका इसका कंपाउंड आता है मैग्नीशियम ट्वायर, इसकी हाई कंसेंट्रेशन चाहिए होती है आपके एंजाइम को एक्टिवेट करने के लिए। थर्ड आपका हाई pH, तो रुबिस्को जो होता है हाई pH दैट इज द 8 पे जो होता है आपका एक्टिवेट होता है। फोर्थ इज द नेचुरल शुगर कार्बोक्सी अरिबिनोटोल 1 फॉस्फेट, जो आपका नेचुरल शुगर है ये रुबिस्को के साथ में जो है बाइंड करता है, और ये जब रिमूव हो जाता है तो आपका रुबिस्को मॉर्निंग के टाइम में एक्टिवेट हो जाता है। तो रुबिस्को इज एक्टिव ओनली मैन गामा अमीनो एसिड ग्रुप ऑफ लाइसिन रिएक्ट विद द CO2 टू फॉर्म द कार्बामेट टू विच एंड मैग्नीशियम आयन इज बाउंडेड। मैग्नीशियम आयन जो है आपका एक्टिवेट करता है, इट इन्वॉल्व द एडिशन ऑफ एक्टिवेटिंग CO2 टू लाइसिन इन एक्टिव साइट टू फॉर्म कार्बामेट। मैग्नीशियम जो ऑपरेट करता है वो आपका डीप्रोटोनेशन करता है ऑफ द लाइसिन 210 रेजिड्यू, जिसके कारण क्या होता है कि लाइसिन रेजिड्यू जो होता है 120 डिग्री एंगल पे जो आपका रोटेट करता है और बनाता है ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म आपको पता है दैट इज स्टेबल फॉर्म, जिसके कारण जो आपके उनकी ठीक है डिस्टेंस जो आपका बिटवीन नाइट्रोजन ऑफ लाइसिन एंड कार्बन ऑफ CO2 वो आपका डिक्रीज हो जाता है, तो जिसके कारण क्लोज प्रोक्सिमिटी होते हैं जो अलाउ करते हैं फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड और आपका जो है कार्बेट की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो आपका क्या है कि जैसे ल्यूमन में थैलेकोइड है स्टोमा, ठीक है, तो यहाँ आयन मूवमेंट करते करते हैं, तो आपका जो स्टोमा का pH है वो डिक्रीज हो आपका जो है डिक्रीज है, तो pH यहाँ पे 7 to 8 है और मैग्नीशियम टू आयन की कंसेंट्रेशन स्टोमा में ज्यादा है, तो ये दोनों ही फैक्टर जो है रुबिस्को को एक्टिवेट करने के काम आते हैं। रेगुलेशन ऑफ C3 साइकिल, इट इज कंट्रोल ऑफ डार्क एंड लाइट रिएक्शन। C3 साइकिल स्टिकली अकर इन द लाइट दैट इज फॉर्मेशन ऑफ डिटेक्टिव पावर एज एन एंड पीएच में। तो ये टू वे से जो है रेगुलेटिंग करते हैं, फर्स्ट रेगुलेशन ऑफ एंजाइम इन्वॉल्व इन कार्बोक्सिलेशन, जिसके एग्जाम्पल अभी बताया था रुबिस्को, उसको रेगुलेट करें। दूसरा है रेगुलेशन ऑफ एंजाइम इन्वॉल्व इन डुबब जनरेशन, कि डुबिस्को जनरेशन में जो एंजाइम होते हैं उनको हम कंट्रोल करें। तो इसमें जो की एंजाइम है दैट इज द फ्रक्टोज बाइफॉस्फेट शुड हैव टू लोज बाइफॉस्फेटेज, ठीक। थर्ड आपका आता है कि pH को कंट्रोल करें, क्योंकि डुबिस्को को एक्टिवेट करने के लिए pH जो आपका 8 की जरूरत होती है, और दूसरा आपका मैग्नीशियम आयन की होती है। थायरोडिडॉक्सिंस ये इनहिबिट करता है फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, कपलिंग विद फेरोडॉक्सिंस ऑक्सीडाइज फॉर्म होती है और रिड्यूस फॉर्म द एक्टिवेट C3 साइकिल। स्टार्च एंड सुक्रोज सिंथेसिस, जैसे कि कहा कि C3 साइकिल्स में जो हमारा फ्रक्टोज बनता है, ये फ्रक्टोज आगे जो है स्टार्च या सुक्रोज में जो आपका सिंथेसाइज हो जाता है। तो स्टार्च और सुक्रोज
जो सिंथेसिस होते हैं हमारा डिपेंड करता है ये साइटोसोलिक पीआई कंसेंट्रेशन में। अगर साइटोसोलिक पीआई कंसेंट्रेशन आपकी लो होगी तो स्टार्च की सिंथेसिस होगी, और अगर हाई होगी तो सुक्रोज की सिंथेसिस होगी। तो इसमें जो प्रिकर्सर होता है आपका सिंथेसिस का, दैट इज द ट्रायोस्फोस्फेट कैप। ठीक, कार्बन एलोकेशन क्या होती है? कार्बन एलोकेशन होती है कन्वर्जन ऑफ फोटो एसिमिलेशन टू आइदर सुक्रोज और स्टार्च, इज कॉल्ड द कार्बन एलोकेशन। कहने का मतलब है कि जो लाइट का जो फोटो एसिमिलेशन हुआ यानी कि सुक्रोज, ठीक है, फ्रक्टोज, तो वो फ्रक्टोज आपका स्टार्च या शुगर में जो है कन्वर्ट होना, उस को आप बोलते हैं कार्बन एलोकेशन। डिफरेंस क्या है स्टार्च और सुक्रोज सिंथेसिस में? फर्स्ट वन आपका इज द कार्बन फॉर्म, तो स्टार्च सिंथेसिस यानी स्टार्च जो है एक स्टोरेबल फॉर्म है, जबकि सुक्रोज एक ट्रांसपोर्टेबल फॉर्म है। सिंथेसिस जब साइटोसोलिक पीआई कंसेंट्रेशन लो होती है तो स्टार्च बनता है, और साइटोसोलिक कंसेंट्रेशन अगर हाई है तो सुक्रोज की फॉर्मेशन होती है। थर्ड वन आपका आता है फॉर्मेशन साइट, तो स्टार्च आपका क्लोरोप्लास्ट में बनता है जबकि सुक्रोज आपका साइटोसोल्स में बनता है। कन्वर्जन, इसमें जो आपका ट्रायोस्फोस्फेट यानी कि जो गैप है वो आपका एडीपी ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि एक्टिव न्यूक्लियोसाइड शुगर है। जबकि आपका जो सुक्रोज है इसमें आपका जो ट्रायोस्फोस्फेट है वो आपका यूडीपी ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। नेक्स्ट आपका आता है फोस्फो फोटो रेस्पिरेशन या ग्लाइकोलेट पाथवे या C2 साइकिल। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आपका रूबेस को दूर काम करता है, अगर CO2 की कंसेंट्रेशन लो होगी तो आपका जो है ऑक्सीजनेज काम करेगा, और अगर आप CO2 की कंसेंट्रेशन ज्यादा है तो आपका कार्बोक्सिलेज काम करेगा। जब कार्बोक्सिलेज काम करता है तो C3 साइकिल शुरू होती है, और अगर आपका ऑक्सीजनेज जो है काम करता है तो आपकी फोटो रेस्पिरेशन जो आपकी शुरू हो जाती है। तो इसमें जो आप इसको जो है ऑक्सीडेटिव फोटोसिंथेटिक कार्बन साइकिल या C2 फोटोसिंथेसिस भी कहते हैं। इसमें जो आपका आता है ऑक्सीजनेज आपका काम करता है, तो जो एनर्जी हमने C3 में आपका अपनी, वो आपकी जो एनर्जी यहाँ पे यूटिलाइज हो जाती है, जिसके कारण आपकी जो एनर्जी हमने फोटोसिंथेसिस लाइट रिएक्शन में जो एनर्जी बनी थी उसका कुछ पार्ट जो आपका वेस्ट चला जाता है। तो वर्बर्ग इफेक्ट क्या होता है? वर्बर्ग इफेक्ट होता है कि जो CO2 होती है, ऑक्सीजन होती है आपकी, वो फोटोसिंथेसिस को इनहिबिट करती है यानी C3 साइकिल को इनहिबिट करती है। जैसे कि ऊपर बताया है कि अगर ऑक्सीजन की अमाउंट ज्यादा है तो आपका ऑक्सीजनेज काम करेगा, ऑक्सीजनेज काम करेगा तो आपकी C3 साइकिल जो है आपकी, उसका जो प्रोडक्ट है वो आपका जो है कम बनेगा, यानी कि क्योंकि वो C2 में यूटिलाइज हो रहा है। तो दैट इफेक्ट इज कॉल्ड द वारबर्गर इफेक्ट। तो आपका क्या होता है कि जो आपका स्टार्टिंग में C3 साइकिल होता है उससे पहले दैट इज द रुबिस्को बाइफॉस्फेट, तो रुबिस्को बाइफॉस्फेट जो है दो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है, दैट इज द 3-फॉस्फोग्लिसरेट प्लस में 2-फॉस्फोग्लिसरेट, वन मॉलिक्यूल से एक हर एक का बनता है। तो आपका जब 3-फॉस्फोग्लिसरेट बनता है तो आपकी C3 साइकिल शुरू होती है, और 2-फॉस्फोग्लिसरेट बनती है तो आपकी C2 यानी कि फोटो रेस्पिरेशन जो है शुरू हो जाती है। तो फोटो रेस्पिरेशन के तीन फीचर होते हैं। फर्स्ट वन, ये आपके तीन सब सेलुलर कंपार्टमेंट में होती है, दैट इज द क्लोरोप्लास्ट, प्रोक्सीजोम्स एंड माइटोकॉन्ड्रिया। दूसरा, इसमें जो है दो अमीनो एसिड की फॉर्मेशन होती है, वो अमीनो एसिड है सीरीन और ग्लाइसिन। तीसरा क्या है, ये प्लांट बायोमास को लिमिट कर देता है, क्योंकि आपकी CO2 में जो आपका प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, उसको ये डिक्रीज कर देता है। तो इस कारण से जो प्लांट बायोमास है उसका वेट एकदम से ज्यादा नहीं बढ़ता, ठीक है, तो वो धीरे धीरे बढ़ता है। तो दैट इज द फोटो रेस्पिरेशन। तो जैसे कहा स्टार्टिंग में था कि रुबब, अगर आपका रुबब की आपके एटमोस्फेयर में CO2 की कंसेंट्रेशन ज्यादा है तो आपकी जो है C3 साइकिल चलेगी, और अगर CO2 की कंसेंट्रेशन लो है तो ऑक्सीजनेज काम करेगा और आपका जो है 2PG बनाएगा। तो यहाँ पे जिसकी 3PG प्लस 2PG, ठीक है, ये दोनों कन्वर्ट हो जाता है। तो फॉस्फेटेज एंजाइम के प्रेजेंस में ATP यहाँ जो आपकी प्रोड्यूस हो रही है और वाटर यहाँ पे लिया जा रहा है और ये बनाता है ग्लाइकोलेट। ग्लाइकोलेट
एसएच क्लोरोप्लास्ट से प्रोटोजोम्स में जो ये आपका ट्रांसफर हो जाता है, मूव कर जाता है। तो आपका प्रोटोजोम्स में ऑक्सीडेज की प्रेजेंस में ग्लाइकोक्सिलेट बनता है, और यहाँ पे आपका जो बाय प्रोडक्ट बनता है दैट इज द पेरोक्साइड्स H2O2, ठीक है। और ऑक्सीजन यहाँ पे यूटिलाइज कर ली जाती है। ये आपका ग्लाइऑक्सिलेट जो होता है आपका ग्लाइसिन में कन्वर्ट हो जाता है, ग्लाइसिन आगे आपका माइटोकॉन्ड्रिया में ट्रांसफर हो जाता है ग्लाइसिन की फॉर्म में। यहाँ पे आपका जो ट्रांसफरेज एंजाइम है वो आपका जो है CO2 प्रोड्यूस करता है और एनर्जी को जो आपका यूटिलाइज कर लेता है, और आपका ये कन्वर्ट हो जाता है दूसरे अमीनो एसिड दैट इज द सीरीन। ये सीरीन जो आपका फिर से माइटोकॉन्ड्रिया में ट्रांसफर हो जाता है, वहां पे रिडक्टेज की प्रेजेंस में एनर्जी को यूटिलाइज कर देता है और आपका बनाता है ग्लाइकोलेट, ठीक है। ये ग्लाइकोलेट आगे फिर से क्लोरोप्लास्ट में जो आपका जो है ट्रांसफर हो जाता है, और वहां काइनेज की प्रेजेंस में एनर्जी यूटिलाइज करता है और 3PG की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। और ये 3PG जो आपका C3 साइकिल में यूटिलाइज हो जाता है। तो आपकी कहने का मतलब है कि C3 जो प्लांट है उसमें ये दोनों ही जो रिएक्शन है C3 साइकिल और फोटो रेस्पिरेशन, ये दोनों जो है साथ के साथ चलती रहती है। फर्क इतना होता है कि आपके डिपेंडिंग ऑन द टेम्परेचर, डिपेंडिंग ऑन द कंसेंट्रेशन ऑफ CO2 कि कौन सी रिएक्शन जो है ज्यादा हो रही है कौन सी कम हो रही है, दैट इज द मैटर। तो दिस इज द ओवरव्यू। यहाँ पे हम दिखा रहे हैं कि आपकी जो है फोटो रेस्पिरेशन के दौरान जो है एनर्जी यूज हो रही है, ठीक है। तो ये एनर्जी आपकी जो है क्लोरोप्लास्ट में आपकी ATP यूज हो रही है, जबकि आपकी प्रोटोजोम्स में जो है NADH2 यूज हो रही है। तो आपको पता है, और CO2 जो आपके प्रोड्यूस हो रही है कहाँ पे, माइटोकॉन्ड्रिया में, जब ये जो ग्लाइसिन से सीरीन में कन्वर्ट होता है तो आपकी यहाँ से जो है ऑक्सीजन यूटिलाइज हो जाती है और CO2 का प्रोडक्शन होता है। फैक्टर अफेक्टिंग फोटो रेस्पिरेशन, डिफरेंट फैक्टर हैं जो फोटो रेस्पिरेशन को अफेक्ट करते हैं। तो फर्स्ट वन आपका था हाई टेम्परेचर। तो हाई टेम्परेचर जो है ऑक्सीजनेशन को प्रमोट करता है, जिसके कारण जो है आपकी वॉटर में CO2 की अमाउंट डिक्रीज हो जाती है, और आपकी जो है ऑक्सीजन जो है ज्यादा हो जाती है, जिसके कारण जो रिब्रिस्को होता है, ठीक है, वो आपका हाई टेम्परेचर पे आपका कम काम करता है और आपकी फोटो रेस्पिरेशन ज्यादा होती है। सेकेंड आपका था अल्टर्ड सब्सट्रेट अवेलेबिलिटी, यानी कि लोअर CO2 और इंक्रीज O2, ठीक है। ये आप हमारे एटमोसफेयर में ये दोनों ही गैसेस मिलती हैं, और ये जो होती है आपकी फिक्सेशन साइट प्लांट के अंदर जो है स्टोमेटा ओपनिंग एंड क्लोजिंग, ये दोनों इसको मेंटेन करती हैं। तो जो आपकी लेंथ होती है लिक्विड फेज की, ये वहां पे डिपेंड करता है। तो एग्जांपल हम यहाँ पे दे रहे हैं कि जब स्टोमेटा क्लोज होता है तो वाटर लॉस नहीं होता ड्यूरिंग द ड्राउट कंडीशन, तो ये क्या करता है कि CO2 की सप्लाई को लिमिट कर देता है, ठीक है। जबकि आपकी लीफ के अंदर कंटिन्यूस O2 प्रोडक्शन होता रहता है, ठीक है। तो O2 प्रोड्यूस होता है तो आप जो है ऑक्सीजन जो है आपके लीफ के अंदर ज्यादा होगी और आपके जो है फोटो रेस्पिरेशन होगी। ऐसे जब हम प्लांट की बात करते हैं जो वाटर में पाए जाते हैं या जिन्हें हम कहते हैं हाइड्रोफाइट्स और आपके एल्गी, ठीक है, तो उसमें जो गैसेस होता है वो बाय डिफ्यूजन होता है, ठीक है, थ्रू द वाटर होता है, जिसके कारण जो CO2 की अवेलेबिलिटी जो है डिक्रीज हो जाती है एज कम्पेयर टू द ऑक्सीजन। फोटो रेस्पिरेशन का बेनिफिट क्या है, सिग्निफिकेंट क्या है इसका, ठीक है। तो फर्स्ट वन जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि लिमिट कर देता है प्लांट बायोमास को, क्योंकि इसमें जो आपकी फोटोसिंथेसिस जो के कारण जो एनर्जी बनी है आपका जो फ्रक्टोज बना है, ठीक है, वो आपका जो है कुछ आपकी फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन के दौरान डिक्रीज हो जाती है। यही कारण है कि जो प्लांट का जो बायोमास वो एकदम बढ़ता नहीं, ठीक है, वो एकदम हमें एक साल में नहीं दिखते मोटे, बल्कि साल दर साल जो है आपका वो साइज ये दिखा देगा कि इसका जो वेट है वो इतना बढ़ा है, यानी कि उसका जो बायोमास है वो इतना ज्यादा नहीं बढ़ रहा है एकदम, ठीक है। दूसरा होता है कंजप्शन ऑफ रिड्यूस्ड कोएंजाइम एंड ATP।
तो ड्यूरिंग कपलिंग रिएक्शन, जब हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात करते हैं जहाँ कपलिंग रिएक्शंस होती हैं, ठीक है, तो वहां पे जो कोएंजाइम और एटीपी होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में, वहां पे रिड्यूस जो होते हैं, रिड्यूस नहीं होते, लेकिन यहाँ पे जो हम फोटो रेस्पिरेशन की बात करते हैं तो ये कोएंजाइम और एटीपी कंजप्शन को रिड्यूस कर देते हैं, जबकि माइटोकॉन्ड्रिया में ऐसा नहीं होता। तीसरा क्या है कि ये आइडिया देता है इवोल्यूशन प्लांट का, ठीक है, कि कैसे इन्वायरमेंटल कंडीशन चेंज हो रही है, प्लांट के अंदर क्या क्या चेंज हो रहे हैं, तो ये कुछ चीज को रिकॉर्ड करने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो जो फिजियोलॉजिकल और बायो फिजियोलॉजिकल और बायोकेमिकल जो प्रोसेसेस होते हैं उनके इससे आइडिया मिलता है कि प्लांट कैसे इन्वॉल्व हुआ। तो फोटो रेस्पिरेशन ये हमें जो है एक आइडिया देता है कि प्लांट कैसे हुआ। जैसे हम कहते हैं कि पहले जो है आपके ऑक्सीजन वाले प्लांट नहीं थे, अब जो है ऑक्सीजन वाले प्लांट है, तो दैट इज दिस वन। तो डिफरेंस क्या है फोटो रेस्पिरेशन और रेस्पिरेशन में, ठीक है। तो पहले लाइट डिपेंडेंसी, फोटो रेस्पिरेशन लाइट पे डिपेंड है जबकि रेस्पिरेशन में लाइट का कोई डिपेंडेंस नहीं। अक्रेंस, ठीक है, तो फोटो रेस्पिरेशन जो है C3 ग्रीन सेल्स में होता है, C3 प्लांट में, ये नियर बाय एब्सेंट या वेरी स्मॉल अमाउंट में प्रेजेंट होती है इन C4 प्लांट्स में, जबकि रेस्पिरेशन ऑल लिविंग जो कि एरोबिक इन नेचर होते हैं उनमें प्रेजेंट होते हैं। साइट क्या है, फोटो रेस्पिरेशन जो आपकी तीन चैम्बर में होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्रोटोजोआ, ठीक है, और ये साइटोप्लाज्म में होती है, जबकि रेस्पिरेशन आपकी साइटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। सबस्ट्रेट जो है ग्लाइकोलेट आपका फोटो रेस्पिरेशन सबस्ट्रेट है, जबकि ग्लूकोज या ऑर्गेनिक एसिड जो है रेस्पिरेशन का सब्सटेट होता है। इवोल्यूशन ऑफ CO2 एंड कंजप्शन ऑफ फोटो, तो यहाँ पे जो एक जगह पे जो है CO2 बनती है जबकि तीन प्लेसेस पे आपकी ऑक्सीजन का कंजप्शन होता है इन द फोटो रेस्पिरेशन, जबकि रेस्पिरेशन में जो है आपकी CO2 डिफरेंटेड प्लेस मतलब जो डिफरेंट प्लेसेस है वहां पे आपकी इन्वॉल्व होगी, ठीक है, और कंजप्शन जो आपकी एक ही ऑक्सीजन की कंजप्शन आपकी एक जगह होती है, दैट इज द टर्मिनल ऑक्सीडेशन पे पाथ। फोटो रेस्पिरेशन में जो पाथ होता है वो ग्लाइकोलेट का होता है, जबकि रेस्पिरेशन में आपकी जो है ग्लाइकोलिसिस, क्रैब साइकिल एंड टर्मिनल ऑक्सीडेशन, ये वाली प्रोसेस आपकी रेस्पिरेशन के दौरान होती है। अमोनिया प्रोडक्शन, फोटो रेस्पिरेशन में अमोनिया का प्रोडक्शन होता है जबकि रेस्पिरेशन में नहीं होता। आपका टेम्परेचर इफेक्ट फोटो रेस्पिरेशन पे होता है, क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है फोटो रेस्पिरेशन रेट इंक्रीज हो जाता है, जबकि रेस्पिरेशन जो आपकी नॉर्मल होती है, ठीक है, चाहे आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो रखा। फोटो रेस्पिरेशन जो है ज्यादा एसेंशियल नहीं है, जैसे कि मैंने कहा कि C4 प्लांट में जो है ना के बराबर होती है, जबकि रेस्पिरेशन एक एसेंशियल प्रोसेस है। वेस्टफुल फोटो रेस्पिरेशन एक वेस्टफुल प्रोसेस है, क्योंकि जितना आपका फोटोसिंथेसिस के दौरान आपका प्रोडक्ट बना है वो आपका फोटो रेस्पिरेशन के दौरान वो यूटिलाइज हो जाता है, जिसके कारण आपका फोटो रेस्पिरेशन जो आपकी एनर्जी को वेस्ट कर देता है अपना मॉडल, जबकि रेस्पिरेशन एक यूजफुल प्रोसेस है जहाँ पे एनर्जी जो है जनरेट होती है और ये एनर्जी यूटिलाइज की जाती है सेलुलर मेंटेनेंस में, सिंथेसिस में एंड ग्रोथ में। नेक्स्ट वन आपका था C4 साइकिल या हैच एंड स्लैग साइकिल, ठीक है, तो इसको हम C4 साइकिल इसलिए कहते हैं क्योंकि जो CO2 फिक्स करने के बाद पहला प्रोडक्ट जो आपका स्टेबल होता है वो 4 कार्बन का होता है, दैट इज द मैलेट या एस्पार्टेटिस में बनता है। ये डिस्कवर किया था हैच एंड स्लैग ने 1966 में। इसके एग्जाम्पल है जैसे ग्रैमिनी में कॉर्न एंड शुगर गेन, चीनोपोडिएसी फैमिली में ट्रिप्लेक्स, साइप्रेस में सेजिज प्लांट की बात करते हैं। तो CO2 फिक्सेशन इसमें दो जगह होती है, बंडल सेल्स में और मेसोफिल सेल्स में। तो यहाँ पे C4 साइकिल जो होती है आपकी 3 टाइप की होती है बेस्ड ऑन द एंजाइम इन द बंडल सेल्स। फर्स्ट वन इज द NADP पॉजिटिव मैलिक एंजाइम टाइप, सेकंड इज NAD पॉजिटिव मैलिक एंजाइम टाइप, यानी कि यहाँ पे एनर्जी सोर्स कौन सा है तो उस सोर्स पे डिपेंड करके वहाँ पे मैलिक एंजाइम काम करेगा तो वो वेयर करता है। एंड C1 इज द PEP कार्बोक्सिलेज काइनेज C4 प्लांट में जो है फोटो रेस्पिरेशन जो होती है आपकी मिनिमम होती है या ना के बराबर होती है। इसका कारण क्या है,
इसका कारण ये है कि जो बंडल शीट में CO2 की कंसेंट्रेशन होती है वो आपकी काफी होती है, जिसके कारण रुबिस्को एंजाइम की ऑक्सीजनेज एक्टिविटी जो आपकी कम हो जाती है। अब ये कह रहा है कि बंडल शीट में जो है आपकी CO2 की कंसेंट्रेशन मिनिमम कैसे होती है, तो इसमें क्या होता है कि आपकी मेजोफिल सेल्स में C4 एसिड होता है, ठीक है, तो ये आप कह सकते हो मैलिक एसिड भी कह सकते हो आप। तो ये जो मैलिक एसिड्स होता है, ठीक है, ये आपका बंडल शीट में जो है आपका ट्रांसपोर्ट होता है, और वहां पे CO2 जो है प्रोड्यूस करता है। ये CO2 जो होता है आपकी मेजोफिल सेल्स में CO2 की कंसेंट्रेशन बढ़ा देता है, जिसके कारण जो आपका कार्बोक्सिलेज जो है आपका रुबिस्को का एंजाइम का वो आपका एक्टिवेट हो जाता है, और आपकी जो फोटो रेस्पिरेशन होती है वो मिनिमाइज हो जाती है, ठीक है। तो आपकी जो C4 साइकिल होती है उसको हम ATP ड्राइवन CO2 इनरिचमेंट साइकिल कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि मेजोफिल सेल्स में जो आपका पाइरुवेट होता है वो आपका कन्वर्ट हो जाता है फॉस्फोइनोन पाइरेट PEP में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि एक एनर्जी डिपेंडेंट रिएक्शन है। यही कारण है कि C4 साइकिल को आपको जो है ATP ड्राइवन CO2 इनरिचमेंट साइकिल कहते हैं। यहाँ पे क्या है कि 1 CO2 फिक्स करने के लिए 5 ATP और 2 NADPH की रिक्वायरमेंट होती है। 5 ATP में 2 ATP आपकी CO2 इनरिचमेंट करने में काम आते हैं और 3 ATP आपकी CO2 फिक्सेशन करने के काम आते हैं। यहाँ पे मैं आपको डिफरेंस बता देती हूँ कि C3 साइकिल में एक मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2 फिक्स करने के लिए 3 ATP प्लस में 2 NADPH यूज होती है, जबकि आपकी C4 साइकिल में 5 ATP और 2 NADPH आपके यूटिलाइज होते हैं। तो यहाँ पे जो आपकी C4 साइकिल में है दो टाइप की सेल्स जो है यूटिलाइज होती है फोटोसिंथेटिक प्रोडक्ट बनाने के लिए। फर्स्ट वन इज द बंडल शीट सेल्स, जो कि आपकी वास्कुलर बंडल को के अराउंड होती है। सेकंड आपके मेजोफिल सेल्स होते हैं, जो कि आपके आउटर लेयर होती है। तो ये आपकी C4 साइकिल है, ठीक है। जैसे मैंने तुम्हें कहा कि जो C4 एसिड यानी कि आपका जो मैलिक एसिड या मैलेट है, ठीक है, ये आपका CO2 का प्रोडक्शन करती है, जिसके कारण बंडल शीट सेल्स में आपकी CO2 की कंसेंट्रेशन बढ़ जाती है। जिस ठीक है, तो CO2 की कंसेंट्रेशन बढ़ने के कारण रुबिस्को एंजाइम की जो ऑक्सीजनेज एक्टिविटी होती है वो सुप्रेस हो जाती है और आपका फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता। तो इसी में जो आपका एंजाइम जो होता है जो मैलेट से पाइरुवेट में कन्वर्ट करता है और CO2 का रिमूवल करता है बंडल शीट सेल्स में, ठीक है, तो वहां पे जो है NADPH पॉजिटिव मैलिक एंजाइम या NAD पॉजिटिव मैलिक एंजाइम, तो मैंने कहा था कि C4 साइकिल में तीन टाइप की जो है आपके तरीके से आपकी जो है C4 साइकिल हो सकती है। तो ये जो मैलिक एंजाइम है यहाँ पे जो एनर्जी यूटिलाइज की जा रही है वो या तो NADP पॉजिटिव है होगी या NAD पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पे जो CO2 आपकी जो प्रोड्यूस हुई आपके बंडल सी सेल्स में वो आपकी यूटिलाइज कर ली जाती है C3 साइकिल में, और आपका जो मैलेट से जो पाइरुवेट बन रहा है यह पाइरुवेट आपका ट्रांसफर हो जाता है आपके मेजोफिल सेल्स के क्लोरोप्लास्ट में। ये पाइरुवेट आपके काइनेज की प्रेजेंस में PEP बनाता है और आपकी ATP यूटिलाइज करता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे क्योंकि पाइरुवेट जो है PEP में कन्वर्ट होता है और एनर्जी यहाँ पे यूटिलाइज हो जाती है, तो इसलिए C4 साइकिल जो है ATP ड्राइवन होती है, ठीक है। ये आपका PEP आपका साइटोसोल्स में ऐसे ट्रांसफर हो जाता है और आपका जो है PEP कार्बोक्सिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में CO2 को यूटिलाइज करता है और आपका जो है ऑक्जेलो एसिटेट यानी कि OAA, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं कि जब आपका फर्स्ट CO2 फिक्स करने के बाद फर्स्ट प्रोडक्ट जो होता है आपका ऑक्जेलो एसिटेट होता है, ठीक है, जब ऑक्जेलो एसिटेट होता है, जबकि उसमें जो आपका C3 साइकिल में 3PG आपका पहला स्टेबल प्रोडक्ट होता है आफ्टर फिक्सेशन होता है CO2। देन ऑक्जेलो एसिटेट ऐसे ट्रांसफर हो जाता है आपका क्लोरोप्लास्ट ऑफ द मेजोफिल सेल्स में, यहाँ डिहाइड्रोजिनेज की प्रेजेंस में ये मैलेट में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है, और मैलेट एसिड ट्रांसफर हो जाता है बंडल शीट सेल्स में और ये एसिड जो है रिएक्शन आपकी फिर से रिपीटेड होती रहती है।
अब इसमें क्रैंज एनाटॉमी आती है, तो व्हाट इज द क्रैंज एनाटॉमी? क्रैंज एनाटॉमी इज द वन ऑफ द फीचर ऑफ द सी फोर प्लांट। तो क्रैंज एनाटॉमी जो आपके इसमें दो जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो टू लेयर्स में रेंज होता है, ठीक है, जिसमें आपके क्लोरोकाइमा प्रेजेंट होते हैं। ये वास्कुलर बंडल को सराउंड करते हैं। इस एनाटॉमी को हम बोलते हैं क्रैंज एनाटॉमी। तो जो क्रैंज एनाटॉमी के हैं इसके कुछ फीचर है। पहला वृत्त लाइक अरेंजमेंट, तो इसमें जो मेसोफिल्स टिश्यू है, ठीक है, एंड वास्कुलर बंडल, तो ये क्या कहता है कि वास्कुलर बंडल के अंदर जो आपका मेसोफिल टिश्यू है वो कंसेंट्रिक अरेंजमेंट में प्रेजेंट होता है, जिसके कारण जो होती है आपकी CO2 जो है ट्रैप हो जाती है यहाँ पे। सेकेंड आपका साइज, तो बंडल सेल्स में जो सेल्स हैं उनका साइज लार्ज होता है एज कम्पेयर टू मेसोफिल सेल्स। मेसोफिल सेल्स में जो है इंटरसेलुलर स्पेस कम हो जाता है, क्योंकि आपकी जितनी मेसोफिल टिश्यू है, ठीक है, आपकी कंसेंट्रिक में अरेंज है, इसलिए इनके बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेस भी कम होता है, ठीक है। और तीसरा आपका आता है कि जो बंडल सेल्स है और मेसोफिल सेल्स वो एक दूसरे से कनेक्टेड होती है बाय द प्लाज्मोडेस्माटा, और ये जो है क्लोरोप्लास्ट है इसमें प्रेजेंट करता है। फोर्थ, इसमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो डायमॉर्फिक होता है, यानी कि आपके दो टाइप के इसमें क्लोरोप्लास्ट होंगे जो कि सेपरेटेड होते हैं डेंसिटी ग्रेडिएंट कॉन्फ़िगरेशन से। बंडल सेल्स और मेसोफिल सेल्स के क्लोरोप्लास्ट में क्या डिफरेंस है? तो बंडल सेल्स का जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो आपका लार्ज साइज का होता है, सेंट्रिपिटली अरेंज होता है, और इसमें अबंडेंट स्टार्च ग्रेन होते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो है लेक ऑफ ग्रेना होता है, लेकिन रूबिस्को एक्टिविटी इसमें प्रेजेंट होती है। जबकि मेसोफिल सेल्स में जो है आपकी क्लोरोप्लास्ट का साइज छोटा होता है, स्टार्च इसमें लेक होते हैं, ग्रेना प्रेजेंट होते हैं, जबकि इसमें रूबिस्को एक्टिविटी नहीं होती। तो क्रैंज एनाटॉमी का बेनिफिट क्या है? तो पहले जिसकी जो मेसोफिल टिश्यू थे वो कंसेंट्रिक रिंग में प्रेजेंट थे, तो ये क्या कर देते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं स्मॉल सरफेस एरिया, ठीक है। इसके कारण जो है ट्रांसपिरेशन रेट जो है कम हो जाता है, यानी कि सरफेस एरिया ट्रांसपिरेशन करने के लिए कम पड़ जाता है, तो ट्रांसपिरेशन एरिया जो है कम हो जाता है, जिसके कारण जो वाटर की यूटिलाइजेशन होती है वो बेटर तरीके से आपकी C4 प्लांट करते हैं। सेकेंड की अगर हायर रेडिएशन भी है तो प्लांट इजिली सर्वाइव कर जाता है। तीसरा जो है ये बैलेंस करते हैं एनायन और कैटायन का ड्यूरिंग द कार्बोक्सिलेशन, ये आपके एक्सेस अमाउंट में कैटायन को एक्यूमुलेट करते हैं, और कार्बोक्सिलेशन के दौरान जो एनायन है उनको बैलेंस कर देते हैं। नेक्स्ट आपका आता है C4 का बेनिफिट क्या, ठीक है। फर्स्ट वन क्या है कि नॉर्मल फोटोसिंथेसिस होती रहती है, चाहे लो कंसेंट्रेशन ऑफ CO2 है या हाई इंटेंसिटी ऑफ लाइट है, तो आपकी CO2 जो है फिक्स होती रहती है और फोटोसिंथेसिस प्रोसेस चलती रहती है। सेकंड जो है आपका है कि ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस स्टोमेटा जो है क्लोज हो जाता है, ठीक है, तो इसके कारण जो है CO2 इसके अंदर ट्रैप हो जाती है, ठीक है, और आपका जो है अंदर ट्रैप होने के कारण जो है PP की एफिशिएंसी जो है बढ़ जाती है और आपका CO2 जो है फिक्स हो जाता है। तीसरा जो है इसका मिनिमाइज करता है वाटर स्ट्रेस इफेक्ट को, ठीक है, बाय द क्लोजिंग ऑफ द स्टोमेटा, जिसके कारण जो है आपका वाटर जो है आपका ट्रांसपायर नहीं हो जाता और प्लांट इजीली सर्वाइव कर जाता है वाटर स्ट्रेस कंडीशंस में। तो इसलिए जो C4 प्लांट होते हैं वो बेटर अडेप्टेबिलिटी होती है टू एडवर्स इन्वायरमेंटल कंडीशन सच एज द लो CO2 कंसेंट्रेशन, हाई लाइट इंटेंसिटी एंड वाटर स्ट्रेस कंडीशंस। समरी क्या फोटोसिंथेसिस की, अभी तक हमने जो पढ़ा है उसके हम समरी कह रहे हैं बता रहे हैं। तो क्या होता है कि लाइट जो है आपकी एंटीना पे पड़ती है, एंटीना जो बना होता है वो क्लोरोफिल का और SSC पिगमेंट का बना होता है, ठीक
है, ये आपकी हाई इंटेंसिटी वाली लाइट जो है आपकी लो एनर्जी लाइट में कन्वर्ट कर देता है, और ये एनर्जी जो है ट्रैप सेंटर में जाती है। वो ट्रैप सेंटर जो आपका आयरन सल्फर टाइप वन और प्योर फाइटिन का जो है बना होता है, ठीक है, वहां से आपकी जो है रिएक्शन शुरू होती है, दैट इज द फॉस्फोराइलेशन प्रोसेस, ठीक है, और आपकी जो है फोटोलिसिस ऑफ वाटर होता है। तो फोटोलिसिस ऑफ वाटर में आपकी जो है ऑक्सीजन जो आपकी इन्वॉल्व होती है, और आपकी चार इलेक्ट्रॉन और आपकी चार जो है प्रोटॉन ये आपके बनते हैं, ठीक है। तो ये जो चार इलेक्ट्रॉन और चार प्रोटॉन होते हैं ये फॉस्फोरिलेशन में यूटिलाइज होते हैं। तो आपकी चार इलेक्ट्रॉन जो है वो आपके फोटो सिस्टम टू में जाते हैं, और फोटो सिस्टम टू एक्साइटिंग स्टेट में जाता है, और आपकी जो है लाइट रिएक्शन शुरू हो जाती है, ठीक है। जबकि जो चार प्रोटॉन होते हैं वो आपकी एटीपी कॉम्प्लेक्स सेंटर में जाते हैं, और वहां पे एटीपी आपकी जो है सिंथेसाइज करती है। तो ओवरऑल जो लाइट रिएक्शन है उससे हमें जो मिलती है एनर्जी की फॉर्म, वो हमें एनएडीपीएच और एटीपी की फॉर्म में मिलती है, ठीक है। ये एनएडीपी और एटीपी जो आपकी यूटिलाइज कर ली जाती है आपकी डार्क रिएक्शन में। अब अकॉर्डिंग टू प्लांट, या प्लांट आपका C3 है या C4 है, ठीक है, तो उस के अकॉर्डिंग ये जो आपकी एनर्जी यूटिलाइज हो जाती है। अगर C3 प्लांट है तो उसमें C3 साइकिल होगी और आपकी फ्रक्टोज की प्रोडक्शन होगी। वो फ्रक्टोज आपका जो है टू फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, डिपेंड ऑन द साइटोसोलिक पीआई की कंसंट्रेशन में। अगर लो कंसंट्रेशन साइटोसोलिक पीआई की है तो आपकी स्टार्च बनाएगा जो कि स्टोरेबल है, और अगर साइटोसोलिक पीआई कंसंट्रेशन हाई है तो सुक्रोज बनाएगा जो कि ट्रांसपोर्टेबल आपकी फॉर्म है, ठीक है। जबकि C4 प्लांट में क्या होता है कि आपकी जो डायरेक्ट रिएक्शन होती है उसमें C4 साइकिल और C3 साइकिल जो है साइमल्टेनियसली चलती रहती है, ठीक है, और ये बनाती है आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड या मैलेट आप कह सकते हो, C4 कंपाउंड बनाते हैं इसमें, और आपके फ्रक्टोज बनाते हैं, ठीक है। C3 से आपका फ्रक्टोज बनेगा और C4 साइकिल से आपका मैलेट वगैरह जो है ऑक्सैलो एसिटेट और मैलेट वगैरह आपकी फॉर्मेशन होती है। तो ये जो आपकी C3 साइकिल और C4 साइकिल की जो प्रोडक्ट है वो जो प्लांट है अपने डिफरेंट मेटाबोलाइट्स में यूटिलाइज कर लेते हैं। जैसे कि हम कह सकते हैं कि ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जो आपका क्रैब साइकिल में यूटिलाइज होता है, ठीक है, तो वो आपके जो क्रैब साइकिल में यूटिलाइज होते हैं यानी कि क्रैब रिएक्शन होगी। तो इस तरीके से ये जो आपके प्रोडक्ट बनते हैं इंटरमीडिएट, वो डिफरेंट जो है आपकी प्रोसेसेस में, प्लांट के डिफरेंट प्रोसेसेस में यूटिलाइज हो जाते हैं। नेक्स्ट आपका आता है कैम पाथवे या टू सिलिनिन एसिड पाथवे, ठीक है। तो कैम पाथवे में जो है ये एक तरीके की एडेप्टेशन होती है सिकलेंट प्लांट या फैट प्लांट, या आप कह सकते हो जीरोफिटिक प्लांट्स जो आप कहते हैं, ठीक। इसमें स्टोमेटा जो है नाइट के टाइम ओपन होता है और एसिमिलेट करता है CO2 को इनटू मैलिक एसिड, ठीक है, जो कि वैक्यूल्स में स्टोर होता है। तो ये सबसे पहले क्रूसिलेसी फैमिली में जो डिस्कवर किए गए, इसलिए साइकिल को बोलते हैं क्रैसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म पाथवे, ठीक है। तो ये दोनों स्टेप्स, इसमें दो स्टेप्स होते हैं, एक दिन में एक रात में, तो दोनों ही डे एंड नाइट वाले स्टेप्स जो है आपकी एक ही सेल्स में होते हैं, लेकिन टाइम ऑफ परफॉर्मेंस जो होता है आपका डिफर होता है। तो कैम साइकिल में तीन फेज होते हैं, एसिडिफिकेशन, डिकार्बोक्सिलेशन, सिंथेसिस ऑफ कार्बोहाइड्रेट। तो कैम पाथ में जो है फर्स्ट वन एसिडिफिकेशन होता है, तो इसमें फॉर्मेशन ऑफ मैलिक एसिड होती है फ्रॉम पीपी एंड विच इज स्टोर इन द वैक्यूल्स ऑफ द मेसोफिल सेल्स। सेकेंड डिकार्बोक्सिलेशन, जिसमें डी एसिडिफिकेशन होता है, यहाँ पे CO2 का प्रोडक्शन होता है फ्रॉम द मैलिक एसिड्स एंड OA ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। थर्ड सिंथेसिस ऑफ कार्बोहाइड्रेट, सिंथेसिस ऑफ कार्बोहाइड्रेट जो होता है C3 साइकिल के थ्रू होता है, और एटीपी का प्रोडक्शन जो है पाइरुविक एसिड से होता है। तो इसमें जो है डबल कार्बोक्सिलेशन होता है ड्यूरिंग द डार्क, ठीक है, CO2 प्लस में रूप टू फॉर्म 3P से C3 साइकिल, सेकेंड PP2 ऑक्सैलो एसिटिक एसिड और CO2 वहां पे यूटिलाइज हो जाती है। इसलिए आपके डार्क के टाइम कैम पाथवे में डबल
CO2, तो दिस इज द क्लेम साइकिल। ठीक है, अब जैसे कि कहा था डे टाइम में क्या होता है कि आपका जो स्टोमेटा क्लोज होते हैं, ठीक है, तो डे टाइम में क्या होता है आपका कि जो मैलेट वैक्यूल्स के अंदर जो आपका स्टोर होता है वो आपका डिहाइड्रोजनेज या मेल्ट के एंजाइम के थ्रू कन्वर्ट हो जाता है। अगर डिहाइड्रोजनेज काम कर रहा है तो वहाँ पे आपकी एनर्जी यूटिलाइज हो जाती है और ऑक्सलो एसिटिक एसिड बनता है, और अगर मैलिक एंजाइम काम कर रहा है तो आपका जो है पाइरूवेट जो आपका बनता है, ठीक है, और यहाँ से जो है सीओ टू जो आपकी प्रोड्यूस होती है, ये आपका ऑक्सलो एसिटिक एसिड या पाइरूवेट, ठीक है, ये आगे जो है दोनों पीपी में कन्वर्ट हो जाते हैं। अगर कार्बोक्सिलेज एंजाइम काम कर रहा है तो आपका ऑक्सलो एसिटिक एसिड पीपी में कन्वर्ट होता है, और अगर डाइकाइनेज एंजाइम काम कर रहा है तो ये पाइरूवेट जो आपका पीपी में कन्वर्ट हो जाता है। ये पी फॉस्फोनोल पाइरूवेट जो आपका 3PG में जो है आपका कन्वर्ट हो जाता है, और 3PG जो आपके C3 साइकिल में होती है, तो वहां पे C3 साइकिल प्रॉपर होती है डे टाइम में और आपकी कार्बोहाइड्रेट बनती है। कहने का मतलब है कि दिन में आपका जो है कार्बोहाइड्रेट की फॉर्मेशन होती है, ये कार्बोहाइड्रेट जो आपके क्लोरोप्लास्ट में चला जाता है। तो जब रात होती है, ठीक है, तो जैसे कार्बोहाइड्रेट बना आपका फ्रक्टोज बना वो या तो स्टार्च या आपके सुक्रोज की फॉर्म में होता है, तो स्टार्च जो होते हैं आपके स्टोरेबल होते हैं, तो ये स्टार्च जो आपका कार्बोहाइड्रेट आपका जो है क्लोरोप्लास्ट में जो प्रेजेंट होता है तो ग्लाइकोलिसिस के थ्रू उसी सेल्स में जिसमें ये बनी है, तो रात के टाइम में उसी सेल्स में जो है ये पीईपी में कन्वर्ट हो जाता है और आपका जो है यहाँ पे ग्लाइकोलिसिस जो है आपकी प्रोसेस होती है। तो यहाँ जो है कार्बोक्सिलेज एंजाइम आपका काम करता है और आपकी जो है CO2 जो आपकी फिक्स यूटिलाइज की जाती है और ये आपके ऑक्सलो एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे पीपी कार्बोक्सिलेज का एंजाइम काम करता है और CO2 जो है रात को यूटिलाइज कर ली जाती है, ये ऑक्सलो एसिटिक एसिड डिहाइड्रोजनेज की प्रेजेंस में मैलेट में कन्वर्ट हो जाता है या फिर मैलिक एंजाइम्स की प्रेजेंट में मैलेट में कन्वर्ट हो जाता है। ये मैलेट ट्रांसफर हो जाता है आपका वैक्यूल्स में और वहां पे ये स्टोर कर लिया जाता है। तो जब दिन आता है तो यही मैलेट आपका यूटिलाइज कर लिया जाता है टू फॉर्म द कार्बोहाइड्रेट। सिग्निफिकेंट ऑफ केम पाथवे, तो ये अडेप्टेशन देता है इन जीरोफिटिक कंडीशन में। कैसे देता है कि पहला ये है कि इसमें स्टोमेटा क्लोज हो जाते हैं डे टाइम में, जिससे जो है वाटर कंजर्व हो जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या करता है, कैम जो है प्रूव करता है एडवांटेज इन फ्लोइंग वे। फर्स्ट वन, बाय रिसीविंग एंड स्टोरिंग CO2 ड्यूरिंग नाइट बाय द एसिडिफिकेशन। सेकेंड, बाय प्रोवाइड CO2 सप्लाई ड्यूरिंग द डे टू परफॉर्म फोटोसिंथेसिस इवन द स्टोमेटा इज द क्लोज। कंपैरिजन ऑफ कैम प्लांट्स विद C4 प्लांट, तो इन दोनों में सिमिलरिटी क्या है। पहला, प्राइमरी CO2 रिसेप्टर में जो है 3 कार्बन कंपाउंड होते हैं और जो पहला स्टेबल प्रोडक्ट जो बनता है आफ्टर फिक्सेशन ऑफ CO2 तो वो 4 कार्बन कंपाउंड होते हैं। तीसरा, इसमें CO2 रिलीज होती है जो कि आपकी यूटिलाइज कर ली जाती है C3 साइकल्स में। डिफरेंस क्या है, पहला अब्सेंस ऑफ बंडल सेल्स जो कि आपकी C4 प्लांट में होती है एंड कार्बोक्सिलेशन टेक प्लेस ड्यूरिंग द डे। ठीक है, आपके डे टाइम में आपका कार्बोक्सिलेशन होता है और बंडल सेल्स जो आपका अब्सेंट होता है इन द कैम प्लांट्स। सेकेंड, इट कैम प्लांट जो है प्रोक्सिजोम्स प्रेजेंट होता है जिसके कारण जो फोटो रेस्पिरेशन होती है, जबकि आपके C4 प्लांट्स में जो है फोटो रेस्पिरेशन अब्सेंट होती है और वो ना के बराबर होती है। अगर हम तीनों का कंपैरिजन करते हैं C3 प्लांट्स, C4 प्लांट्स और कैम प्लांट्स का, तो इनमें काफी डिफरेंस होता है। तो फर्स्ट वन हम कहते हैं क्रायंजेनाटमी, क्रायंजेनाटमी ओनली C4 प्लांट में प्रेजेंट होती है जबकि C3 प्लांट और कैम प्लांट में ये एब्सेंट होती है। ठीक है, अगर हम रेशो देते हैं कि CO2 फिक्सेशन का, तो CO2 फिक्सेशन में जो एनर्जी यूटिलाइज हो रही है, क्योंकि ATP और NADPH कितनी यूटिलाइज हो रही है, तो आप ये कह सकते हो कि 1 मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2 आपका यूटिलाइज करने के लिए 3 ATP और 2 NADPH आपके C4 प्लांट में होते हैं जबकि C3 प्लांट में होते हैं,
सी फोर प्लांट में आपकी 5 ATP और 2 NADPH यूज होते हैं, जबकि कैम प्लांट में 6.5 ATP और 2 NADPH आपके यूटिलाइज होते हैं 1 मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2 फिक्स करने के लिए। ठीक है, इसमें कार्बोक्सिलेशन एंजाइम की जब हम बात करते हैं तो C3 प्लांट में रूबिस्को एंजाइम होता है, जबकि C4 प्लांट में मेजोफिल सेल्स में PEP यानी कि फॉस्फोनोल पाइरुवेट पाइरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम होता है और दूसरा बंडल सेल्स में रूबिस्को काम करता है, जबकि कैम प्लांट में डार्क के दौरान PEP कार्बोक्सिलेज काम करता है, जबकि लाइट में जो है रूबिस्को काम करेगा, CO2 फिक्स करेगा डे टाइम में। फोर्थ आप आता है इनिशियल CO2 रिसेप्टर, C3 प्लांट में रूबिस्को इज द CO2 रिसेप्टर, जबकि C4 प्लांट में PEP और कैम प्लांट में भी PEP होता है। नेक्स्ट आपका आता है फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट, C3 प्लांट में फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट आपका 3PG होता है, जबकि C4 में आपका और सी कैम प्लांट में आपका ऑक्सैलो एसिटेट होता है। नेक्स्ट आपका आता है टेम्परेचर का इफेक्ट ऑन द फोटोसिंथेसिस। ठीक है, तो ऑप्टिमम टेम्परेचर जो आपका C3 प्लांट के लिए 15 से 25 डिग्री सेल्सियस चाहिए होते हैं, जबकि C4 प्लांट के लिए 30 से 40 डिग्री सेल्सियस चाहिए होते हैं, एंड फॉर कैम प्लांट इट इज द मोर देन 40 डिग्री सेल्सियस। एग्जाम्पल्स फॉर C3 प्लांट इज द व्हीट राइस एंड पोटैटो, फॉर C4 प्लांट इट इज द शुगर केन, एंड फॉर कैम प्लांट दैट इज द पाइनएप्पल वेनिला कैक्टाई और आप कह सकते हो जीरोफिटिक प्लांट्स। नंबर ऑफ स्टोमेटा इन C3 प्लांट इज 2000 to 31,000, जबकि C4 प्लांट में 10,000 to 16,000 होते हैं, जबकि कैम प्लांट C4 प्लांट में ये 10,000 to 16,000 होते हैं, जबकि कैम प्लांट में 100 to only 800 होते हैं। नेक्स्ट आपका था फोटो रेस्पिरेशन, C3 प्लांट में फोटो रेस्पिरेशन जो है अप टू 40% होती है, जबकि आपकी C4 और कैम प्लांट्स में ये डिटेक्टेबल नहीं होता, नॉट डिटेक्टेबल यानी कि ना के बराबर होती है। कंपनसेशन पॉइंट, तो यहाँ पे आपके जो है दो आते हैं, फर्स्ट वन इज द लाइट कंपनसेशन पॉइंट, सेकंड वन इज द CO2 कंपनसेशन पॉइंट। तो कंपनसेशन पॉइंट क्या है कि आपका फोटोसिंथेसिस के दौरान जो CO2 अपटेक हुई और रेस्पिरेशन के दौरान जो CO2 आपकी निकली, ठीक है, उनका रेशो जो है कंपनसेशन पॉइंट आ जाता है। तो जब आप लाइट और CO2 कंपनसेशन की बात करते हैं तो लाइट में लाइट इंटेंसिटी की बात होती है, यानी कि वो लाइट इंटेंसिटी जिस पे CO2 अपटेक और CO2 रिलीज इक्वल होते हैं उस लाइट इंटेंसिटी बोलते हैं लाइट कंपनसेशन पॉइंट। ठीक है, तो ये रिफ्लेक्ट करता है दैट बैलेंस एज ए फंक्शन ऑफ द लाइट इंटेंसिटी। तो लो कंपनसेशन पॉइंट इंडिकेट द फोटोसिंथेसिस एफिशिएंट प्लांट। सेकंड आपका CO2 कंपनसेशन पॉइंट, यानी कि CO2 की वो कंसेंट्रेशन जहां पे CO2 अपटेक और CO2 रिलीज जो होती है आपकी इक्वल हो जाती है। ठीक है, ये रिफ्लेक्ट करता है बैलेंस बिटवीन द फोटोसिंथेसिस एंड द रेस्पिरेशन। तो CO2 कंपनसेशन पॉइंट फॉर C3 प्लांट इज 30 to 70 ppm एट 25 डिग्री सेल्सियस, फॉर C4 प्लांट इट इज लेस देन 10 ppm एंड फॉर कैम प्लांट्स इट इज लेस देन 5 ppm इन द डार्क। नेक्स्ट वन आपका था क्वांटम यील्ड, व्हाट इज द क्वांटम यील्ड, इट इज द प्रोडक्शन ऑफ नंबर ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स पर फोटोन अब्सॉर्ब, इज कॉल्ड द क्वांटम यील्ड। ये वेरी करता है 0 to 1 के बीच में, ठीक है, और ये टेम्परेचर और CO की कंसंट्रेशन के साथ भी वेरी करता है। ठीक है, तो टेम्परेचर का इफेक्ट क्या है C3 प्लांट में, क्या होता है जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है आपका फोटो रेस्पिरेशन बढ़ जाता है, तो फोटो रेस्पिरेशन बढ़ने के कारण आपका क्वांटम यील्ड जो होता है डाउन चला जाता है। ठीक है, तो हम ये कहते हैं कि जो C3 प्लांट में है बिलो 30 डिग्री सेल्सियस क्वांटम यील्ड ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू C4 प्लांट, लेकिन जैसे टेम्परेचर बढ़ता है अबव 40 30
डिग्री सेल्सियस होता है, तो आपका फुट रेस्पिरेशन भी होना शुरू हो जाता है और आपका जो क्वांटम यील्ड सी थ्री प्लांट में वो आपका डिक्रीज हो जाता है। जबकि जब हम सी फोर प्लांट की बात करते हैं तो आपका जैसे कहा कि वहां पे फोटो रेस्पिरेशन कम हो जाती है, तो फोटो रेस्पिरेशन वहां पे कम होती है तो आपके क्वांटम यील्ड पे जो फोटो रेस्पिरेशन है नहीं, तो आपकी जो है क्वांटम यील्ड डिक्रीज नहीं होगी। तो सी फोर प्लांट जो होते हैं, सी फोर प्लांट की जो क्वांटम यील्ड होती है वो टेम्परेचर पे डिपेंडेंट नहीं होती, यानी कि टेम्परेचर का कोई इस पे ज्यादा इफेक्ट नहीं होता क्वांटम यील्ड पे। देन इफेक्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ऑन द क्वांटम यील्ड, तो सी थ्री प्लांट में सीओ टू की अगर कंसेंट्रेशन बढ़ जाती है तो आपका जो है फोटोसिंथेसिस रेट भी ज्यादा होता है, क्योंकि आपकी जो सी थ्री प्लांट में होते हैं आपकी जो फोटोसिंथेसिस होता है वाइड रेंज तक जो है आपका स्टिमुलेट करता रहता है। ठीक है, तो हम अगर सीओ टू की कंसेंट्रेशन ज्यादा होती है तो सी थ्री प्लांट में बेनिफिट होता है। ठीक है, और आपकी जो है फोटोसिंथेसिस होती रहती है। जबकि सी फोर प्लांट में जो है में सीओ टू की कंसेंट्रेशन का ज्यादा इफेक्ट नहीं होता विद इंक्रीजिंग सीओ टू। ठीक है, तो ये एक टाइम के बाद सीओ टू के साथ जो ये आपका सेचुरेट हो जाता है एट लो कंसेंट्रेशन। ठीक है, यानी कि प्लांट जो होते हैं आपके सेचुरेट हो जाते हैं, तभी कहते हैं कि अगर सीओ टू की अमाउंट कम भी है तो सी फोर प्लांट में जो है फोटोसिंथेसिस होती रहती है। देन लास्ट वन आपका आता है ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस एन ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, यानी कि अभी तक हम वो बात कर रहे थे कि आपके फोटोसिंथेसिस जिसमें ऑक्सीजन आपकी प्रोड्यूस होती है और वो आपके जो कहते हैं ऑर्गेनिज्म जो फोटोसिंथेसिस तो करते हैं लेकिन ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं करते, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो फर्स्ट वन आपका पिगमेंट का आता है, तो ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में क्लोरोफिल ए होता है जबकि एन ऑक्सीजेनिक में जो है बैक्टेरिया क्लोरोफिल होते हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनर जो है ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में OH होता है यानी कि वाटर से मिलता है, जबकि यहाँ जो आपका H हाइड्रोजन सल्फर सल्फर ऑर्गेनिक मैटर्स ये सारे इन्वॉल्व होते हैं। ऑक्सीजन जो प्रोडक्शन है वो आपके ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में होती है जबकि एन ऑक्सीजेनिक में ऑक्सीजन प्रोड्यूस नहीं होती। प्राइमरी प्रोडक्ट ऑफ एनर्जी कन्वर्जन जो है आपका या आपका ऑक्सीजेनिक में जो है एटीपी और एनएडीपी की फॉर्मेशन होती है जबकि एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में ओनली एटीपी बनते हैं। ठीक है, कार्बन सोर्स जो है आपका कार्बन सीओ टू होता है। ठीक है, जबकि इसमें जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है सीओ टू हो सकते हैं। देन लाइट अब्जॉर्प्शन, तो ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस जो है आपकी लाइट अब्जॉर्ब की जाती है 600 to 700 nm के बीच में, जबकि एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में जो है 700 to 1000 nm के बीच में होती है।